ब्रीफली मैं आप लोगों के बारे में जानना चाहूंगा, बिकॉज आप लोग तीन चीजें मुझे जानना है। पहला, कौन सी ईयर में एग्जामिनेशन दोगे? सेकंड, व्हाट इज योर एजुकेशनल बैकग्राउंड? थर्ड, ऑन व्हिच मीडियम यू विल बी अटेम्प्टिंग द एग्जामिनेशन? एंड फोर्थ, व्हाट्स योर नेम? ठीक है ना? सो एनीवन, यू कैन स्टार्ट विद एनीवन हूएवर फील्स कि आई शुड बी फर्स्ट टू टॉक विद मी। सो आप स्टार्ट कर सकते हो इन व्हाटएवर मैनर, इन व्हाटएवर लैंग्वेज। एनीवन, कोई भी? सो हेलो, गुड मॉर्निंग, माय नेम इज चंद्रिका। I have majored in sociology from Jadavpur University. I have 4 years of corporate experience, and I'm looking to sit for the WBCS exam next year, 2023. Right. WBCS examination. Are you targeting for UPSC also? Yes, I'll be trying for UPSC also. Right. I mean, for all the exams for next year only, and obviously if I don't crack next year, the next to next year. But my target would be next year for now. Next year, no, means next year. I think for WBCS on this February itself, I think prelims examination will be there, and for UPSC June itself, the examination will be there. So I think you will be targeting for 24. And 24 को आप target करोगे चंद्रिका? 24 for you're right. Saying for UPSC. Yes, for 24 for UPSC. Yes. And for WBCS, I can still target next year, right? Okay. Yes. Yes. You can still target for next year. Okay. Okay, and while you're saying for UPSC, I'll have to wait till 2024 because the timeline is very short. Yes, yes, timeline is very short, actually. We have hardly on this June itself, we have the exam. Yeah, there's not much time. Yeah. 1 month we need for the revision, and there are 10 subjects, so anyways, we'll have to wait for. So sure. It's good ki agar hum log target karenge for this year itself, we'll be targeting for this year. Why? Because it will be a trial run, ek warm up session ho jayega. A trial run means just before 1 month I'll be telling you whether you should attempt the examination or not, whether just because of experience or just to take experience whether you should sit or not, that also we'll discuss. But anyways, you will have to fill up the form which is there on the February month. Aapko form to fill karna hi hai for UPSC and WBCS both. And it will set a target timeline for you. And target करो कि किसी तरीके से इसी साल examination देना है. अगर जो भी चीज़ बचा कुचा होगा, that will be for the next year. And in this manner will be framing up our mind. और ऐसा भी है, देखो 10 subjects तो हैं, still it will be firefighting. इस साल के लिए firefighting होगा. But before May, I can say April month mein, I'll be taking 5 tests. If you are in the position, if you are scoring more than 90 marks in the examination, agar 90 marks aap score kar rahe ho, then definitely you will have to sit. Hana? Or I'll say ki you should be getting 90 marks at least. Okay. Thank you, sir. Thank you. Yes. Fine. Yes. Anyone else want to introduce yourself? Aniket, aap batao thoda sa apne bare mein. BSc psychology, good. In IGNO 24, fine. Saurabh Biswas, Dinbandhu Karmakar, Vidashita Roy. Fine. वैसे भी मैं next class में जो भी रहोगे, I'll ask everyone to open your webcam so that I can have eye contact with you. Fine. I can understand. है ना? मेरे class में जो next class में जो भी attend करोगे, there are three things which I want you to be in that position. First thing जो होगा, try to attend my class on laptop or desktop. है ना? First thing, because it will create less pressure on your eyes. आपके आईज में थोड़ा सा कम प्रेशर पड़ेगा. तो पहला चीज होगा लैपटॉप या डेस्कटॉप में हैव अ टेबल एंड चेयर, उसमें बैठ के. सेकंड, ए नोटबुक शुड बी देयर विद यू. सो इट हैपेंस कि मेनी ऑफ द इंफॉर्मेशन आई एम स्पीकिंग वर्बली, एट दैट इंफॉर्मेशन इज वेरी मच इंपॉर्टेंट. है ना? स्लाइड्स में जो है वो तो लिखे रहेंगे, बट वो इंफॉर्मेशन जो होगा वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा. सो आई विल ऑलवेज सजेस्ट कि हैव अ नोटबुक, प्रॉपर नोटबुक. नोटबुक मीन्स क्या है, एक ब्लैंक पेज वाला नोटबुक चाहिए, रूल्ड वाला नहीं चाहिए. है ना? वो वाला चाहिए. नोटबुक शुड बी देयर विथ यू, अ पेन एंड पेपर शुड ऑलवेज बी देयर विथ यू. एंड थर्ड थिंग, व्हेनेवर आई एम टेकिंग ज्योग्राफी क्लास, हैव एन एटलस विथ यू. एटलस, और इफ पॉसिबल बैक साइड में, राइट साइड में एक मैप ले लो, छोटा सा मैप ले लो, थोड़ा बड़ा ले लो,
बड़ा मैप लेते हो तो इट इज इजियर डिपेंडिंग अपॉन अफोर्डेबिलिटी. तो एक इंडिया फिजिकल एंड वर्ल्ड फिजिकल का मैप यू विल हैव टू कीप. इंडिया फिजिकल एंड वर्ल्ड फिजिकल इट इज मोर इम्पोर्टेंट देन पॉलिटिकल. ठीक है, इंडिया फिजिकल एंड वर्ल्ड फिजिकल का मैप. और फोर्थ थिंग, सिट होके बैठ के क्लास करना रादर देन लेट के क्लास करना. मेरा ये फोर्थ आप लोग का रिकमेंडेशन मेरे लिए है. मेरा रिकमेंडेशन आप लोग के लिए है बैठ के क्लास करना. और मोबाइल में जो नोटिफिकेशन आते रहते हैं व्हाट्सएप पे, सबको थोड़ा सा कुछ देर के लिए अवॉइड करो. टू आवर्स के आई एम सेइंग एटलीस्ट 2 hours में अगर नोटिफिकेशन नहीं आएंगे तो क्या है, इट विल बी लाइक फिजिकल सेशन इटसेल्फ, है ना. सो दैट यू विल बी हैविंग डायरेक्टली कॉन्टेक्ट विद मी. तो ये चीजें मैं आपसे एक्सपेक्ट करूंगा. देखो मैं चाहता हूँ कि बेस्ट ऑफ द कंसेप्ट, मैं जो जो चीजें मैं जानता हूँ उससे मैं ज्यादा जितना मैं जानता हूँ उतना तो आप रिसीव करो एज वेल एज फ्रॉम द बुक्स. यू शुड बी इन द पोजिशन दैट यू शुड बी गेटिंग मोर देन वॉट आई हैव, है ना. ये मेरा होना चाहिए. तो पहला तो यही होना चाहिए कि वॉट एवर आई एम डिलीवरिंग एटलीस्ट 90%, 80%, 70% यू शुड बी इन द पोजिशन टू रिसीव दोज थिंग्स. एटलीस्ट ये होना चाहिए. फाइन, तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं. थोड़ा सा ब्रीफली हम लोग थोड़ा सा इस एग्जामिनेशन के बारे में समझते हैं एंड देन विल बी जंपिंग ऑन टू द ज्योग्राफी क्लास, है ना. इस पर हम लोग जंप कर जाएंगे. तो एनालिसिस करना या किसी भी ट्री को कट करने से पहले एक्स को शार्प करना, दैट इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट. वॉट आई हैव, वॉट आर द थिंग्स विच आई हैव, वॉट आर द थिंग्स विच आई डोंट हैव, एटलीस्ट आई शुड बी हैविंग. And what are the things which I have the utilization for this examination? जो चीजें मेरे पास है उस एग्जाम के लिए क्या क्या चीजें लगेंगे, क्या क्या है मेरे पास. मेरे पास टाइम है, मेरे पास पैसे हैं, ये दो चीज हो सकता है. टाइम है, एफर्ट है, मेरा हार्ड वर्क है, मेरा टैलेंट है ना, ये मेरे पास है. एंड ऑल्सो आई हैव अ जुनून, आई हैव अ पैशन, है ना, विच आई एम हैविंग. ये चीजें मेरे साथ है. बट आई डोंट नो कि ये सारे चीज को एक साथ कैसे एक जगह पर हिट किया जाए सो दैट इट शुड हिट द बुल साइड. मतलब ऐसे एक जगह पे हिट करना है ताकि मेरा एग्जामिनेशन क्रैक करना है. जीके इज एवरीथिंग, इट डजंट मीन कि होल ऑफ द वर्ल्ड का जीके मैं पढ़ते रहूं, है ना. आई हैव टू क्रैक द एग्जामिनेशन, आई डोंट हैव टू बी अ विकिपीडिया, है ना. विकिपीडिया मुझे बनना नहीं है ना होना है, बिकॉज गार्बेज इन्फॉर्मेशन रखने से क्या मतलब है. आई शुड बी हैविंग ओनली दोज इन्फॉर्मेशन विच आर रिलेवेंट फॉर दिस एग्जामिनेशन, है ना. Yes, initially we feel like everything is GK and everything can be asked in the UPSC examination or WBCS examination. It is wrong. The concept is wrong. No, none of the part, ऐसा कुछ नहीं होता कि किसी भी examination में कोई भी random चीजें पूछी जाए. There is a certain pattern. If you are in the position to get that pattern, then your effort will be minimized. If you are not in the position to get that pattern, definitely your effort will be double or triple or fourth. Or it may happen कि आप गलत जगह पे अपना पूरा effort लगा रहे हो. Oil वहाँ जहाँ पे है वहीं पे खुदाई करना है ना. Oil जहाँ नहीं है वहाँ पे खुदाई करके क्या करोगे. तो पहले मेरा एफर्ट्स मोस्टली किस में होना चाहिए कि ऑयल को खोजने में, ऑयल के एक्सप्लोरेशन से पहले मुझे ऑयल के सर्चिंग पे बहुत ज्यादा फोकस करना चाहिए. इन द सेम मैनर, व्हाट इज द डिमांड ऑफ यूपीएससी एग्जामिनेशन, यूपीएससी का क्या डिमांड है, आई शुड बी नोइंग दोज थिंग्स. अगर मैं यूपीएससी एंड डब्ल्यूबीसीएस का डिमांड आई कैन अंडरस्टैंड, देन ओनली आई विल बी इन द पोजिशन कि मैं उसके हिसाब से अपने आप को प्रिपेयर कर पाऊँ, है ना. ये यही चीजें, ये सिर्फ यूपीएससी के लिए नहीं होता, सारे एग्जामिनेशन के लिए, आई एम सेइंग, है ना. इवन फॉर द जॉब ऑल्सो, जॉब के लिए जब जाते हैं ना पहले उस कंपनी का प्रोफाइल देखते हैं एंड विच पोजीशन दे वांट मी टू, सो दैट मैं अपना वही क्वालिटी दिखाऊं जो क्वालिटी उनको रिक्वायर्ड है. बाकी क्वालिटी को क्या करेंगे, है ना. इफ आई एम गोइंग फॉर द मिलिट्री एंड आर्मी के इंटरव्यू में जा रहा हूं और मैं बोलता हूं आई एम हैविंग अ गुड, मैं एक बहुत अच्छा सिंगर हूं, यस दैट्स गुड टैलेंट विच यू आर हैविंग, बट वेदर इट इज रिलेवेंट, इट इज नॉट रिलेवेंट. सो इट इज गुड नॉट टू मेंशन दोस थिंग्स. इवन इफ यू आर मेंशनिंग, द अदर पार्ट शुड बी एम्फसाइज मोर. अदर चीजें जो कि आर्मी के सबसे इंपॉर्टेंट है वो चीजें एम्फसाइज होने चाहिए. तो अभी तो मैं जनरलाइज टॉक कर रहा हूँ, पर मैं अभी कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर टॉक करूंगा कुछ देर में और वो चीजें रिक्वायर्ड है था. मैं कॉन्क्रीट पाथवे दूंगा आपको कंसिस्टेंट होना, ठीक है ना. अगर मैं कॉन्क्रीट दे रहा हूँ तो आपको, आपसे मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि कंसिस्टेंट रहो. ओनली थिंग विच आई एम एक्सपेक्टिंग, मैं आपसे सिर्फ ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ. मैं आपसे टैलेंट भी नहीं सोचता कि आपके पास टैलेंट है. हो सकता है आपके पास बहुत टैलेंट हो, बट आई एम नॉट सर्चिंग फॉर दिस टैलेंट, आई एम सर्चिंग फॉर ओनली कंसिस्टेंसी. आपके में मैं सिर्फ कंसिस्टेंसी देखना चाहता हूँ. और दूसरा क्या है ना, वो है HW, और वो ये होमवर्क नहीं है, दैट इज हार्ड वर्क है. एंड दैट इज हार्ड वर्क विल हैव टू डू एट होम, एट योर होम इटसेल्फ. हार्ड वर्क जो है ये आपको घर पे करना है, ठीक है ना. ये दो चीजें मुझे रिक्वायर्ड है आपसे, है ना. आप एकदम पैदल बुद्धि वाले हो या एकदम शार्प माइंड वाले हो, इट डजंट मैटर.
घिसना आना चाहिए, ठीक है ना, रगड़ना आना चाहिए, मीन्स हार्ड वर्क करना आना है. हार्ड वर्क इज द थिंग विच नो वन कैन स्नैच फ्रॉम यू, है ना. तो ये दो चीजें मुझे आपसे चाहिए, और इसके बाद जो इम्पोर्टेंट होता है, ये दोनों चीजें तभी करोगे जब टाइम है. अच्छा, बीच बीच में लोग आते रहेंगे, तो एक काम करता हूँ मैं, आप किसी को, अनिकेत, मैं आपको ना होस्ट बना दे रहा हूँ, तो कोई भी आते हैं एडमिट कर देना, सो दैट मेरा फ्लो ना जाए. चंद्रिका, आपको भी को-होस्ट बना दे रहे हैं, कोई भी आए तो एडमिट कर देना जस्ट. ओके ओके. तो ये तीन चीजें जो मैंने बोला, टाइम, कंसिस्टेंसी एंड हार्ड वर्क, दिस थ्री थिंग्स आर रिक्वायर्ड फॉर एनी एग्जामिनेशन, एंड फॉर दिस एग्जामिनेशन आई वांट यू. देखो, यूपीएससी एग्जामिनेशन इज टफ ओनली बिकॉज़ द नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स आर मोर, 15 लाख एस्पिरेंट्स होते हैं. अब इस 15 लाख में अपना एग्जिस्टेंस ढूंढना टॉप 700 में, इट इज डिफिकल्ट, एंड दैट्स व्हाई दिस एग्जामिनेशन इज टफ. ये एग्जामिनेशन रॉकेट साइंस का नहीं है, कोई आईआईटी का एग्जामिनेशन नहीं, मेडिकल का एग्जामिनेशन नहीं, है ना, इट्स सिंपली आर्ट्स का सब्जेक्ट है. जादवपुर यूनिवर्सिटी से पढ़े हो, सोशियोलॉजी से पढ़े हो, दैट इज यू नो मोर देन व्हाट इज रिक्वायर्ड फॉर दिस एग्जामिनेशन. सो यस, मेनी ऑफ यू आर मोर टैलेंटेड देन व्हाट इज रिक्वायर्ड इन दिस एग्जामिनेशन. इस एग्जामिनेशन विड्थ की इंपॉर्टेंट होती है रादर देन डेप्थ की रिक्वायरमेंट होती है. सो दैट्स व्हाई इवन इफ आई एम रॉकेट साइंटिस्ट, है ना, इवन इफ मैं स्पेस में एस्ट्रोलॉजिस्ट या जो भी है, मेरे पास बहुत अच्छा नॉलेज हो सकता है, बट आई नीड विड्थ रादर देन डेप्थ. यस, डेप्थ की रिक्वायरमेंट है, बट विड्थ की ज्यादा रिक्वायरमेंट है. That's why time की requirement ज्यादा है, ठीक है ना, time and consistency and hard work की requirement ज्यादा है, ठीक है ना. And you will have to carry this passion, this जुनून को आपको 1.5 year or else I am saying 18 months तक लेके जाना है. 18th month हो गया क्या, 18 month तक लेके जाना है. मदर बेबी को कैरी करके ले जाती 9 month तक, आपको बस उनसे डबल एफर्ट लाना है, दैट इज 18 month, ठीक है ना. If you are targeting for 24, I am saying, If 24 के लिए टारगेट करो, 18 मंथ्स का मेरे को आपका टाइम चाहिए, ठीक है ना, टाइम चाहिए. वो होता है ना कि तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा. यू गिव मी दिस टाइम, दिस 18 मंथ्स, एंड डेफिनेटली आई विल गिव यू द रिजल्ट, ठीक है ना. फॉलो माय इंस्ट्रक्शंस ब्लाइंडली इनिशियली, लेटर ऑन यू कैन एनालाइज माय सेल्फ, मुझे एनालाइज लेटर ऑन करते रहना, पर अभी ब्लाइंडली फॉलो करो, बिकॉज यू आर नॉट इन द पोजिशन कि आप टीचर को अभी एनालाइज कर सको, ठीक है ना. सिंपली जो बोल रहा हूँ बस मान के चलो, और लेटर ऑन यू विल रियलाइज कि यू आर इन द राइट ट्रैक, ठीक है. अच्छा, तीन पार्ट है, प्रीलिम्स, मेंस एंड इंटरव्यू, इस एग्जामिनेशन का तीन पार्ट है, तीन टीयर का एग्जामिनेशन है. एवरी टीयर ऑफ द एग्जामिनेशन इज जजिंग अ डिफरेंट ट्रेट इन यू. हर एक जो टीयर है वो आपके में तीन टाइप का, अलग अलग टाइप के ट्रेट्स सर्च करता है. ये दो पार्ट जो है आपका नॉलेज चेक करता है, और ये पार्ट जो है पर्सनालिटी चेक करता है, है ना. All the time we are confused ki interview is also the knowledge of your is also the test of your knowledge. No, it's not your test of your knowledge, it is test of your personality only. So prelims and mains mein aapka knowledge test hoga, and interview mein kya hoga, aapka personality test hoga. So prelims and mains ko alag alag kyun kiya gaya? Prelims is the rejection criteria. Jab mere paas pura itne sare gaay bhais bhed bakri hai, to usme se mujhe wahi bakra uthana hai jo bakra bahut taaza hai. Agar mujhe aisa lagta hai, then what I'll do, main pehle रिजेक्ट करूंगा, यार ये खराब है, ये खराब है, ये खराब है, ये खराब है. तो प्रीलिम्स इज द रिजेक्शन क्राइटेरिया. 15 लाख लोगों में से 15,000 निकालने का क्राइटेरिया है प्रीलिम्स. सो यस, दैट्स व्हाई प्रीलिम्स इज टफ आल्सो, क्योंकि प्रीलिम्स में क्या चीजें पूछा जाता है. प्रीलिम्स इज सिंपली एमसीक्यू बेस्ड, एमसीक्यू बेस्ड बोलते हैं ना, वस्तुनिष्ठ बोलते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे. तो प्रीलिम्स एमसीक्यू पे है. मेंस का जो होगा वो सब्जेक्टिव है, आंसर लिखना होगा उसमें, मेंस का जो आंसर है वो लिखना होगा, सब्जेक्टिव होगा, एलोबरेटिव होगा, 20 क्वेश्चन आएंगे, 3 आवर्स का टाइम मिलेगा. इस तरीके से आपको टोटल 9 पेपर्स तो रहेंगे, उसके अलावा क्या क्या प्रिपरेशन करना है वो दैट आई विल बी टेलिंग यू. तो ये चीजें मेंस के पार्ट हुआ, थर्ड इज इंटरव्यू, ये तीन पार्ट हुआ. इवन फॉर स्टेट पीएससी आल्सो इट इज आल्सो द सेम, थोड़ा सा लेवल का प्लस माइनस होता है. आई विल बी टारगेटिंग फॉर यूपीएससी, एंड उसके साथ साथ नीचे के सारे एग्जामिनेशन हो जाएंगे, दैट्स फॉर श्योर. देखो, वी आर टारगेटिंग टू रीच सन, है ना, सन से नीचे के मरकरी विनस तक तो पहुंचने ही वाले आप लोग, है ना. तो दैट्स द थिंग. तो प्रीलिम्स में क्या जज करता है, प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन आपसे क्या एक्सपेक्ट करता है. प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन एक्सपेक्ट्स क्लैरिटी ऑफ योर थॉट,
देखो क्या है, कोई चीज assumptions पे चलना और कोई चीज intuition पे चलना, ये दो चीज पे हम लोग believe नहीं करेंगे। हम लोग सिंपली ये बात चीजों पे बात करेंगे जो रैशनल तरीके से हो। रैशनल मतलब इसमें कहीं पे गट फीलिंग नहीं होती, इसमें जो भी चीजें होती है ये फैक्चुअल बेस्ड पे होती है, फैक्चुअल हो और उसके एनालिसिस बेस पे हो। मतलब फैक्ट, फैक्ट में तो आपका कॉग्निटिव कंपोनेंट इन्वॉल्व होगा और एनालिसिस। अगर फैक्ट के साथ एनालिसिस अवेलेबल है देन आपका यूपीएससी का प्रीलिम्स के क्वेश्चंस हिलेंगे। हिलेंगे मतलब क्या, समझ आएंगे कि व्हाट व्हाट इज द क्वेश्चन एंड व्हाट इज द डिमांड ऑफ द क्वेश्चन। फैक्ट इसलिए रिक्वायर्ड होता है क्योंकि एनालिसिस करने के लिए तो पहले तो नॉलेज चाहिए ना। If you are searching for your partner, so at least you should be knowing that what is the good habit of that girl or what are the bad habit of that girl or what girl or boy, whatever. है ना, पहले तो ये जानना जरूरी है कि उसको क्या क्या चाहिए, चीजें पसंद है क्या नहीं पसंद है, क्या चीजें उसको, उसका बैकग्राउंड क्या था, एजुकेशनल फैमिली बैकग्राउंड, ये चीजें तभी तो एनालिसिस कर पाओगे कि what is the expectation of that girl from you and what is the expectation of you from that girl. तो ये तो दो चीजें जो होता है वही चीज यूपीएससी एग्जामिनेशन में होता है। तो इस एग्जामिनेशन में क्या है, जब प्रीलिम्स का जो क्वेश्चन आते हैं उसमें क्या है, चार ऑप्शंस तो रहते हैं। बहुत ही यूनिक बात बताया मैंने, चार ऑप्शंस रहते हैं, फर्स्ट स्टेटमेंट, सेकंड स्टेटमेंट, थर्ड स्टेटमेंट, फोर्थ स्टेटमेंट। सपोज डिजिटल इंडिया के बारे में बोला, डिजिटल इंडिया, मेरी हैंडराइटिंग बहुत ही ऑसम है ना, नो वन कैन चैलेंज माई हैंडराइटिंग। तो डिजिटल इंडिया जो है 1, 2, 3, 4 चार स्टेटमेंट दिए हैं। फॉर स्टेट पीएससी एग्जामिनेशन में क्या है, इसमें से कौन सा करेक्ट है ऐसा आता है ना, फर्स्ट करेक्ट है, सेकंड करेक्ट है। एंड फॉर यूपीएससी क्या करेगा, ए ऑप्शन देगा 1, 2, बी ऑप्शन देगा 1, 2 एंड 3, सी ऑप्शन देगा 1, 2, 3, 4, डी ऑप्शन देगा 3, 4। तो व्हाट इज हैपनिंग, क्या हो रहा है, अगर मुझे 1, 2 पता है और 3 के बारे में नहीं पता है, मतलब ये दो स्टेटमेंट के बारे में पता है, आई हैव हर्ड ऑफ इट, बट थर्ड स्टेटमेंट आई एम नॉट नोइंग, तो आई ऑलवेज बी कंफ्यूज बिटवीन ऑप्शन ए एंड ऑप्शन बी, इजंट इट, मैं ये दोनों के बीच में कंफ्यूज रहूंगा। सपोज आई नो दिस टू स्टेटमेंट बट थर्ड एंड फोर्थ के बारे में कोई आइडिया नहीं है, देन आई विल बी कंफ्यूज बिटवीन द 1, 2, 3 एंड 4, ये तीन एबीसी के बीच में मैं कंफ्यूज रहूंगा। इफ आई नो सर्टेन स्टेटमेंट इज रॉन्ग, सपोज ये मैं जानता हूं कि ये रॉन्ग है बट इस स्टेटमेंट के बारे में नहीं पता और ये दो स्टेटमेंट कंफर्मड है, तभी भी डिफिकल्ट है। इट मीन्स अंटिल अनलेस आई एम नॉट हैविंग द क्लैरिटी ऑफ डिजिटल इंडिया, मुझे क्लियर फैक्ट्स नहीं पता है कि क्या क्या चीजें इंक्लूडेड हैं, क्या क्या चीजें नहीं इंक्लूडेड है, आई वोंट बी एबल टू अटेम्प्ट द एग्जामिनेशन ऑफ द यूपीएससी प्रीलिम्स। प्रीलिमिनरी बोलते हैं इसको, प्रीलिमिनरी प्रारंभिक परीक्षा। तो वॉट डज इट मीन, इट मीन्स अगर कोई टॉपिक को पढ़ रहे हो तो थॉरली पढ़ना है, क्योंकि अंटिल अनलेस आई एम नॉट रीडिंग दिस टॉपिक इन द पर्सपेक्टिव ऑफ मेंस, I won't be able to clear the prelims also. क्योंकि mains के perspective से मैं पढ़ूंगा तो क्या पढ़ूंगा, पूरे detail पढ़ूंगा, analysis पढ़ूंगा और उसके चार points इसमें लिखे हुए हैं। But main prelims के perspective से पढ़ूंगा तो what I'll be doing? Okay, digital India is about this. Digital India is about this. Okay, खत्म. No, it's not over. आपको उसके बारे में detail जानना है। तो width तो है, but थोड़ा सा depth भी है। तो ये इसलिए प्रीलिम्स इज क्लैरिटी ऑफ योर नॉलेज, आपका क्लैरिटी जज कर रहा है, ठीक है ना। समटाइम्स इट हैपेंस कि नन ऑफ द अबव लिख रहेगा, और कई बार ऐसा होता है 4 to 5 क्वेश्चंस ऐसे रहेंगे जो कि नन ऑफ द अबव को हिट करेंगे। नॉर्मली जो नॉर्मल एस्पिरेंट्स होते हैं दे विल नेवर गो फॉर नन ऑफ द अबव ऑप्शन, व्हाई, बिकॉज दे नेवर फील कॉन्फिडेंट कि चार स्टेटमेंट तो कोई तो सही होना चाहिए, यूपीएससी जब इतना सारा स्टेटमेंट लिखा तो कुछ तो सही होगा करके हम लोग अपनी गट फीलिंग पे डाल देते हैं। आई हैव टोल्ड यू अर्लियर इटसेल्फ कि इंट्यूटिव फीलिंग पे नहीं जाना है, गट फीलिंग पे नहीं जाना है, जो भी होगा रैशनल तरीके से सोचना है एंड लॉजिकल तरीके से सोचना है। हाँ, समटाइम्स इट हैपेंस कि आंसर्स आर डिराइव्ड, आंसर डिराइव्ड होते हैं, क्योंकि हम लोगों को कोई जैसे बुद्धा के बारे में बताया, जैन बुद्धा एंड जैन के बारे में कुछ फैक्ट आया था, तो आप जानते हो कि गौतम बुद्ध का प्रिंसिपल जिस तरीके से था, है ना, उसमें कुछ चीजें जो थी वो हिंदुइज्म के अगेंस्ट में ही बुद्धिज्म आया था या इसको प्योरिफिकेशन के फॉर्म में आया था, और उसमें भी कुछ ऐसे बैड प्रैक्टिसेस आ जाएंगे, आपको बिलीव नहीं होगा, पर आपको क्या पता है कि बेसिक प्रिंसिपल्स पता है कि बुद्धिज्म एंड जैनिज्म में क्या डिफरेंस था, ये पता है। तो दैट्स व्हाई व्हाट यू विल बी डूइंग कि लॉजिकली आपको समझ आ जाएगा कि ये तो नहीं होना चाहिए,
ये जो स्टेटमेंट है कि गौतम बुद्ध ने आइडल वॉरशिप पे बहुत फोकस किया था, ये चीजें तो हो नहीं सकती क्योंकि इसी के अगेंस्ट में तो आए थे करके इनिशियली गौतम बुद्ध के बारे में. तो व्हाट डज इट मीन कि ये चीजें लॉजिकली डिराइव हो रही हैं. एंड ट्रस्ट में कि अगर ये टाइप का कंसेप्ट आ जाता है ना कि ऐसा तो नहीं होना चाहिए करके, तो वो एलिमिनेशन टेक्निक बोला जाता है. एंड फ्रॉम द एलिमिनेशन टेक्निक अगेन 10-15 क्वेश्चन विल बी सॉल्व. और कुछ लॉजिकल डिराइवेशन से कि इसके बारे में अगर डिजिटल इंडिया के बारे में बोला है तो इसमें ऐसा तो नहीं होगा कि डिजिटल इंडिया के साथ वाटर का पाइपलाइन एंड गैस का पाइपलाइन को भी इंक्लूड करने की बात कही गई. इट मे हैपन कि उसमें लिखा है कि इसके फाइबर लाइन जो डिजिटल इंडिया के लिए जो एक इंपॉर्टेंट पार्ट है डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, फॉर दैट डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर जब भी फाइबर ले डाउन किया जाएगा उसके साथ पाइप वाटर का पाइपलाइन एंड गैस का पाइपलाइन भी डाला जाएगा. दैट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ डिजिटल इंडिया. इफ इट इज सेइंग आपको लगेगा अरे यार ऐसा भी हो सकता है क्योंकि लॉजिकली तो करेक्ट लग रहा है, बट इट इज नॉट पार्ट ऑफ डिजिटल इंडिया. इट मीन्स फॉल्सफुली इफ अ नॉलेज हैज बीन इम्प्लांटेड इन योर माइंड, तो आप कंफ्यूज हो जा रहे हो कि डिजिटल इंडिया में हो सकता है ये भी हो. ऐसा नहीं है. इसलिए क्या है, डिजिटल इंडिया के बारे में मुझे थॉरो अंडरस्टैंडिंग, क्लैरिटी के साथ साथ कॉन्फिडेंस भी चाहिए. तो तुसी ग्रेट हो जो है ना, तो तुसी में ये टू सी है, वन इज क्लैरिटी एंड सेकंड इज कॉन्फिडेंस. और मेरे लिए जो सी रिक्वायर्ड है दैट इज कंसिस्टेंसी, आई एम सेइंग है ना, वो रिक्वायर्ड है. तो दैट्स द थिंग जो प्रीलिम्स के बारे में बताया मैंने. मेंस के बारे में क्या है, मेंस को सब्जेक्टिव लिखने का क्या पर्पस है, इफ दे हैव टेस्टेड योर नॉलेज क्या रिक्वायर्ड है. वैसे WBCS में अच्छी बात ये है, अच्छी बात खराब बात जो भी बोलो, कि एटलीस्ट क्या है कि मेंस भी ऑब्जेक्टिव्स में है, तो दैट इज गुड पार्ट कि आपको ज्यादा लिखना नहीं है. क्या है कि ना जो वर्किंग है ना उनको ना लिखने की हैबिट छूट जाती है, कि जमाने से बस एक साइन लिखने का बस रहता है और फिर ना जैसे प्रिस्क्रिप्शन लिखा जाता है ना उसी टाइप का बस लिखने की आदत होती है. तो उनके लिए हेल्पफुल है कि लिखना जाता नहीं है. मेल्स में तो पूरा रगड़ रगड़ के लिखना होता है, मतलब विद इन अ डे टू पेपर्स विल बी देयर, 3 hours का मॉर्निंग में, 3 hours में इवनिंग, मतलब 6 hours बस लिख रहे हो लिख रहे हो लिख रहे हो, क्या हालत होती हुई हैंड के. तो एनीवेज इसलिए दिल्ली के कोचिंग्स में क्या करते हैं, क्लास कराते कराते लिखवाते भी रहते हैं, एटलीस्ट 30 मिनट तो लिखवाएंगे ये लोग ना. इससे क्या आता है, लिखवाने से एक बेनिफिट होता है, एक तो टाइम वेस्ट होता है, दैट इज नॉट अ बेनिफिट. एक बेनिफिट ये है कि क्लास को रिवाइज करना आसान होता है, एंड सेकंड थिंग कंसंट्रेशन लेवल मेंटेन रहता है, कंसंट्रेशन लेवल मेंटेन रहता है. ब्रेन का दो एप्लीकेशन चलता है, एक तो रीडिंग में एंड रेप्लीकेटिंग में, तो दो तरीके से माइंड एक्टिव रहता है. तो इसलिए क्या है, खाली प्रवचन सुनना नहीं है ना, तो उसको लिखते भी रहना है. तो प्रवचन में नींद आ जाती है और लिखते रहेंगे तो नींद नहीं आएंगे. ठीक है, मेंस का एग्जामिनेशन इज सब्जेक्टिव वन, ठीक है, सब्जेक्टिव होता है. आंसर राइटिंग लिखना होना बहुत चैलेंज होता है. चैलेंज क्यों है बता, क्योंकि आप सिंपली फोकस किस पे कर सकते हो, आंसर राइटिंग अच्छा हो रहा है नहीं हो रहा है, बट ऑन विच माइंडसेट एंड विद विच माइंडसेट योर आंसर चेकर हैज सेट फॉर चेकिंग योर आंसर शीट, यू डोंट नो, यू डोंट हैव कंट्रोल ऑन इट. मतलब किस माइंडसेट के साथ आपका आंसर चेक करने के लिए बैठा है वो, उस पर आपका कोई कंट्रोल नहीं है. इवन आप यंग हो, अभी यंग में भी आप कोई कोई चीज में इरिटेटेड हो जाते हो, ओल्ड होते हो तो और इरिटेटेड होते हो छोटे छोटे चीजों से. और वैसे ही पर्सन बैठा हुआ है वहां पर, वॉट डज इट मीन, आई डोंट हैव टू इरिटेट दैट पर्सन हु इज चेकिंग माई आंसर, वो मेरे पर एहसान कर रहा है सिंपली. तो एज सच जैसे मुझे उससे काम निकलवाना होता है तो मुझे क्या करना पड़ता है, या तो पैसे देने होते हैं, तो यहाँ तो पैसा चलेगा नहीं. यूपीएससी में बेस्ट पार्ट इज कि मनी का कुछ नहीं है. वॉट आई कैन डू कि मैं एटलीस्ट ये ऐसा काम करूँ कि उसको इरिटेट ना हो. जैसे घर में कोई ओल्डर पर्सन होते हैं ना, तो हम लोग कोशिश करते रहते, भग के जाते रहते कि वो डांट मत दे चिल्ला मत दे. वैसे क्या है, मेरा आंसर शीट जैसे आया उतने ही उतने से ऊपर से खुश होकर निकल जाए, राधा दर मैं उसको इरिटेट करूँ. What I'm saying is, I'll have to present my answer sheet. लो भैया चेक करो मैं इतना अच्छा लिखा हूँ. तो पहला वो देखेगा हैंडराइटिंग, आंसर लिखा है. तो ऐसा क्या है, आंसर का मतलब जो हैंडराइटिंग देख के भी ना आदमी इरिटेट हो जाता है. तो हैंडराइटिंग doesn't matter, but first impression तो देता है ना. जैसे लुक्स बोलते हैं कि relations में doesn't matter, but first impression में तो matter करता है. Later on आपके nature ही है. In the same manner, जो आंसर है ना
उसको आप फर्स्ट इंप्रेशन प्रोवाइड करता है आपका हैंडराइटिंग. सो फ्रॉम टुडे इटसेल्फ यू विल हैव टू इंप्रूव अपॉन योर आंसर हैंडराइटिंग, सॉरी अपने हैंडराइटिंग पे अभी से इंप्रूव करना चालू करते हो. एटलीस्ट नीट एंड क्लीन हो, है ना. आई एम नॉट एक्सपेक्टिंग मोर, नीट एंड क्लीन हो. एंड सेकेंड थिंग, सेकेंड पार्ट, कि वॉट एवर मीडियम ऑफ लैंग्वेज यू आर टेकिंग, इट मे बी इंग्लिश, इट मे बी हिंदी, इट मे बी बंगाली, यू शुड बी कंफर्टेबल इन एक्सप्रेसिंग योर थिंग्स. एक्सप्रेसिंग मतलब ऐसा भी नहीं कि मेरे को एकदम आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन करना है, ना, एकदम सिंपल. क्योंकि वो पर्सन जो हिस्ट्री का आंसर चेक कर रहा है, ही इज एक्सपर्ट इन हिस्ट्री रादर ही इज एक्सपर्ट इन इंग्लिश. आपको याद रखना है कि वो इंग्लिश में एक्सपर्ट नहीं है, वो हिस्ट्री में एक्सपर्ट है. तो क्यों इरिटेट करना बेचारे को. अरे किसी तरीके से गवर्नमेंट जॉब में आ गया है, अब उसको थोड़ा सा आराम से रिटायर्ड होने दो, ठीक है ना. तो व्हाट आई एम सेइंग दिस, द आंसर शुड बी सिंपल, सिंपल लैंग्वेज में होना चाहिए, विथ कंटेंट, कंटेंटफुल होना चाहिए, ब्लफ नहीं करना है. तो मेंस एग्जामिनेशन में क्या होता है, दो तीन चीजें मैटर करती है. पहला चीज है, एक तो आंसर राइटिंग, तो दैट इज फॉर श्योर. सेकेंड होता है फ्लो होना चाहिए, क्वेश्चन के आंसर का फ्लो होना चाहिए. थर्ड, द डिमांड ऑफ क्वेश्चन शुड बी मैच्ड, जो पूछा है वही लिखना है. एक्सप्लेन द रोल ऑफ इंडियन मानसून इन इंडियन इकोनॉमी, तो मानसून छोड़ के सारा लिख दिया इंडियन इकोनॉमी में, इसका रोल आरबीआई का रोल, उसका रोल चाइना का रोल, यूएस का रोल, सारा लिख दिया, पर मानसून के बारे में तुम कहा नहीं किए, है ना. मतलब मानसून के बारे में कुछ नहीं लिखा. तो क्वेश्चन का डिमांड अगर वो फुलफिल नहीं किए, तो यू विल नॉट बी गेटिंग इवन अ सिंगल मार्क. क्वेश्चन का डिमांड क्या था, मानसून का इम्पैक्ट इंडियन इकोनॉमी. आप मानसून को अलग एक्सप्लेन कर दिए, इकोनॉमी को अलग एक्सप्लेन कर दिए, बट दोनों को जोड़े नहीं. पूरा आंसर आपका 150 वर्ड का था, 100 वर्ड्स में आपने सिर्फ यही काम किया और 50 वर्ड्स में थोड़ा मैच किया. तो मैं 50 वर्ड्स का ही आंसर दूंगा, क्योंकि क्वेश्चन का डिमांड तो उतना ही फुलफिल हो रहा है. सो दैट्स व्हाई रिलेवेंट, रिलेवेंसी इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट फॉर द मेन्स एग्जामिनेशन. एक तो पहला चीज क्या बोला मैंने, हैंड राइटिंग थोड़ा सा अच्छा होना चाहिए, नीट एंड क्लीन होना चाहिए, कंटेंटफुल होना चाहिए, एग्जाम्पल्स फैक्ट कुछ दे देते हैं तो और अच्छी बात है, फ्लो होना चाहिए. एंड लास्ट में क्या बता रहा था, फ्लो होना चाहिए एंड हाँ रिलेवेंट होना चाहिए, रिलेवेंट होना चाहिए, ठीक ना. तो ये चीज है. देखो एक चीज है ना, एक मैच्योर पर्सन कैसे आंसर करता है, अगर जो क्वेश्चन किए उसको डेप्थ से एनालाइज करता और उसका आंसर करे. सो इन द सेम मैनर, यू आर नॉट अ किड नाउ. यू कैन प्रोड्यूस द किड बट यू आर नॉट किड, है ना. सो इफ इट डज मीन कि आप एक पोजिशन में हो कि एक मेच्योर थॉट ले सकते हो, दैट्स व्हाई 21 का एज जो होता है वोटिंग का एज होता है, वोटिंग दे सकते हो. इट मीन्स यू हैव रैशनल माइंडसेट, वी आर एक्सपेक्टिंग, ठीक है. तो मेंस के बारे में ये था, और इंटरव्यू के बारे में ये है कि इंटरव्यू के बारे में आपको अभी देखना, सीरीज ऑफ सेशंस आने वाले हैं इंटरव्यू के बारे में. बहुत ज्यादा हैवीली फोकस कर रहे हैं हम लोग इंटरव्यू के, क्योंकि इंटरव्यू एक ऐसा राउंड है जिसमें थोड़ा फोकस करने से 200 मार्क्स निकल जाते हैं. ज्योग्राफी में 200 मार्क्स, हिस्ट्री में 200 मार्क्स लाना, तो जीएस पेपर वन में 200 मार्क्स लाना, आज तक कोई टॉपर नहीं लाया. 150 मार्क्स आता है आउट ऑफ 250 मैक्सिमम, और इंटरव्यू में थोड़ा एफर्ट से 200 मार्क्स आ जाते हैं. तो कॉस्ट टू बेनिफिट इंटरव्यू, इसी एथिक्स, जीएस पेपर वन में ज्योग्राफी, हिस्ट्री, सोसाइटी, आर्ट एंड कल्चर, ये चार पार्ट मिला के 250 मार्क्स का पेपर है, जिसके लिए साल भर पढ़ते हो ज्योग्राफी, हिस्ट्री. जीएस पेपर थ्री में इकोनॉमिक्स, एनवायरमेंट, साइंस एंड टेक, इंटरनल सिक्योरिटी, डिजास्टर मैनेजमेंट, ये पांच सब्जेक्ट मिलके एक जीएस पेपर थ्री का पार्ट बनता है. कॉस्ट टू बेनिफिट खराब है. जीएस पेपर फोर एथिक्स ओनली, ऐसे ऐसे ओनली, इंटरव्यू इंटरव्यू ओनली. तो वाई आई शुड नॉट बी फोकसिंग ऑन दोज एरियाज, दोज एरिया पे क्यों फोकस ना करूं जहां पे कॉस्ट बेनिफिट ज्यादा अच्छा है. आई एम अगेन सेइंग कि मैं यहाँ पे जीके रिसीव करने के लिए नहीं बैठा हूँ, मैं एग्जाम क्रैक करने के लिए बैठा हूँ, है ना. मेरे को ऐसा एनलाइटनमेंट नहीं चाहिए, है ना. एग्जाम क्रैक करना है तो आई शुड बी फोकस्ड, ठीक है. जैसे मैं जब मैं आईआईटीयन हूँ तो मुझे मेरी आदत थी, मेरी हैबिट थी कि मैं डेप्थ में जाऊँ किसी चीज का, रादर देन विड्थ पे एक चीज में बैठा रहता था. दैट्स व्हाई आई एम हियर स्टिल सिटिंग इन फ्रंट ऑफ यू. तो क्या है कि डेप्थ पे नहीं जाना है हमसे, ठीक है ना. तो ये थ्री राउंड मैंने बता दिया इस एग्जामिनेशन के बारे में, तो आप समझ आ गया कि क्या करना है.
तो प्रीलिम्स का पेपर दो पेपर होते हैं 200-200 मार्क्स के. यू कैन इंटरप्ट मी एनी वेयर इन बिटवीन, अनम्यूट करके इंटरप्ट कर सकते हो कहीं पे भी, बस मेरा सेंटेंस खत्म होने का वेट करो, इंटरप्ट कर सकते हो. एंड सेकेंड थिंग, इफ यू फील कि इंग्लिश, हिंदी, बांग्ला किसी में भी कुछ इश्यू आ रहा है, अगर मैं बाईलिंगुअल अप्रोच रखता हूँ तो जहां पे भी कोई इश्यू आता है यू कैन आस्क मी, या स्पेस ज्यादा बढ़ रहा है, एवरीथिंग, कोई भी चीज होगा, पहले मेरे से कनेक्शन बनाओ. ठीक है ना, कनेक्शन होने के बाद आई विल बी एबल टू डिलीवर द इंफॉर्मेशन. तो टू पेपर्स क्या है, 400 मार्क्स के होते हैं, 200 मार्क्स के. एक पेपर होता है जीएस का, एक पेपर होता है सी सेट का. तो सी सेट का पेपर होता है क्वालिफाइंग. इफ यू हैव सिक्योर्ड 33% मार्क्स, देन जीएस पेपर वन विल बी चेक. जीएस पेपर वन में अगर 200 में से 100 मार्क्स आप ले आते हो, 100 मार्क्स ले आते हो, देन यू कैन फील कि इस साल यू विल बी सिलेक्टेड. नॉर्मली कट ऑफ वही 105, 100, 110 इसी के आसपास जाता है कट ऑफ. ठीक है ना, डिपेंडिंग अपॉन कि क्या सिनेरियो है, तो इसके आसपास कट ऑफ जाता है. तो इसके मार्क्स मैटर करते हैं, मतलब जीएस पेपर वन के मार्क्स मैटर करते हैं. जीएस पेपर टू जो प्रीलिम्स का है, जीएस पेपर टू इतना बोल के इसको सी सेट पेपर बोलते हैं. सी सेट के मार्क्स सिर्फ क्वालिफाइंग है ना, आपको इतना मार्क्स ले आया तो पेपर वन चेक होगा. जिनका बैकग्राउंड मैथ्स का या साइंस का नहीं है, दे शुड बी फोकसिंग ऑन दिस पेपर ऑल्सो, बिकॉज लास्ट 2-3 ईयर्स वॉट आई हैव सीन कि लेवल ऑफ द क्वेश्चन फॉर द क्वान्टिटेटिव एप्टीट्यूड हैव इंक्रीज्ड अ लॉट, है ना, बहुत बढ़ गया है पेपर टू में. इवन अ सीरियस साइंस स्टूडेंट वॉज नॉट एबल टू क्लियर दिस पार्ट. तो इसलिए क्या है, इसको भी लाइटली नहीं लेना है ना. पता नहीं यूपीएससी हम लोग से डेटा पे क्यों इतना खेलने बोल रहा है. ये एक्चुअली इट इज ऑल अबाउट डेटा, है ना. क्या है, जब एडमिन बनोगे, डीएम बनोगे, तो एवरी वॉट एवर द थिंग्स विच यू हैव इज द डेटा, है ना. डेटा के बेसिस पे ही काम करोगे. डिसीजंस डेटा के बेस पे किया जाता है, रादर देन इंट्यूशन एंड गट्स के ऊपर किया जाता है. ठीक है ना. तो एक ही जगह लाइफ में इंट्यूशन एंड गट्स की फीलिंग आती है, और वो है बेबी को समझने के लिए. एक छोटा बेबी है ना, उसका समझने, उसको समझने के लिए, उसके नीड को समझने के लिए, उस समय आपको इंट्यूशन एंड गट्स फीलिंग की रिक्वायरमेंट होती है. क्योंकि उसका रोने का तरीका अलग अलग हो, हर में तो रोएगा ही, जैसे कुत्ता हर में भौंकता ही है, वैसे बेबी हर में रोएगा ही. तो आपको उसी रोने से समझना है कि उसको रोना भूख का है कि किससे रोना है. तो वो उसमें इंट्यूशन एंड गट फीलिंग चलती है. अदरवाइज फॉर लाइफ डिसीजंस दिस मैटर्स अ लॉट, है ना. रैशनल एंड लॉजिकल डिसीजन. इमोशन को थोड़ा दूर रखो. इमोशन हेल्प्स यू टू एनर्जाइज योर सेल्फ. इमोशन को एक्शन में एनर्जी के लिए यूज करो. इमोशन को एक्शन में एनर्जी हटाने के लिए यूज मत करो, या डाइवर्ट करने के लिए यूज मत करो. ठीक है ना. यूज योर इमोशन फॉर दिस एग्जामिनेशन. ठीक है ना. तो ये है पेपर वन के बारे में. पेपर वन मतलब प्रीलिम्स के बारे में मैंने बताया. तो क्वालिफाइंग एंड 2 आवर्स का पेपर होता है दोनों, है ना. ये इस बार 28th of May में है. पूरी गर्मी रहेगी, मतलब बढ़िया से गर्मी रहेगी. ऊपर में एड ऑन क्या रहेगा, आपको गवर्नमेंट स्कूल मिलेगा. गवर्नमेंट स्कूल में आपका सेंटर रहेगा जो बहुत दूर होगा आपसे, है ना. और फिर वहां का जो फैन है ना, एहसान करेगा चल चल के ऐसे ऐसा. और उसका जो बेंच है उसमें कई जगह गड्ढे होंगे. तो वैसा सेंटर आपको मिलेगा. यू विल बी गेटिंग दैट काइंड ऑफ सेंटर, है ना. और एक खड़ूस टीचर होगा जो हमेशा से स्टूडेंट को मारता आया होगा, वैसा टीचर रहेगा जो बैठा रहेगा इन्विजिलेटर में. वैसे कंडीशन में यू विल बी अटेम्प्टिंग द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन. ठीक है ना. तो फॉर द प्रिपरेशन एटलीस्ट डोंट फील कि आज ठंड बहुत है या गर्मी बहुत है, क्योंकि जब एग्जाम अटेम्प्ट करोगे तो वो गर्मी बहुत रहेगा 28th of May, है ना. बहुत टफ रहेगा टाइम जो होगा, बट आपको उसमें कोप अप करना है. तो इसलिए अपने आप बॉडी को प्रिपेयर करो. इफ यू नो द सिनारियो एंड इफ यू आर नॉट प्रिपेयर देन यू आर फूल. अगर सिनारियो पता है और आप प्रिपेयर नहीं हो तो यू आर फूल. अब गेंदा फूल हो कि कमल फूल हो, दैट डजंट मैटर, पर फूल हो. If you know the situation, you are not prepared. If you know ki you will not be getting the beddings in the train and you have not carried your beddings, then you are fool. ठीक है ना. तो ये जो पेपर है ना, पेपर वन एंड पेपर टू, उसमें गेसिंग भी ज्यादा नहीं चलता, बिकॉज निगेटिव मार्किंग है, और वो भी 1/3 निगेटिव मार्किंग है. और अगेन
लाइक अ फूल व्हाट आई विल थिंक कि 0.33 मार्क्स तो कटेंगे, नहीं भाई, दो 2 मार्क्स के 30% मार्क्स कट रहे हैं, मतलब 0.66 कटेंगे, 1/3 मार्क्स कट रहे हैं, तो एक रॉन्ग आंसर के लिए 0.66 कट जाते हैं, 1/3 जब भी बोला जाता है तो आपके मार्क्स जितना फेच करते हो उसका 1/3 होता है, मतलब ये 2/3 होके 0.66 मार्क्स कटेंगे, ठीक है ना। पेपर वन का सिलेबस ये है, बिना सिलेबस देखे आगे बढ़ना ही नहीं है, बता रहा हूँ, बायोडाटा देख लो किसी का भी तभी आगे बढ़ो, ठीक। पेपर वन, पेपर वन इज द करंट इवेंट्स ऑफ नेशनल एंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस। प्रीलिम्स के सिलेबस देखने से क्या बेनिफिट होता है, प्रीलिम्स का सिलेबस या मेंस का सिलेबस या किसी का भी सिलेबस देखो, तो दैट प्रोवाइड्स अ जूम आउट व्यू। जूम आउट व्यू देखना बहुत जरूरी है, अगर जूम आउट व्यू नहीं देखना होता तो ड्रोन का इतना पब्लिसिटी या इतना पॉपुलराइज नहीं होता। ड्रोन क्यों पॉपुलराइज हो रहा है, क्योंकि आपको जूम आउट व्यू देता है। एक एक्टर एक्ट्रेस खड़े हैं किसी लोकेशन पे, उसका जूम आउट व्यू ही नहीं दे पा रहा, कितना बेहतरीन जगह पे है, वो छोटा सा सीन बस दिख पा रहा है बैकग्राउंड, पर जब पूरे जगह से ऐसे कवर करता है तब मजा आता है ना सीन देखने में। इन द सेम मैनर जब सिलेबस जो होता है यूपीएससी का माइंड सेट दिखाता है कि वॉट डज इट एक्सपेक्ट फ्रॉम यू। सपोज अनिकेत इज सर्चिंग फॉर ए गर्ल, है ना, वो एक गर्ल को सर्च कर रहा है अपने लाइफ पार्टनर के लिए, तो वो क्राइटेरिया फिक्स करेगा, तो दीज आर द क्राइटेरिया, ये क्राइटेरिया होनी चाहिए। क्राइटेरिया फिक्स मतलब अपने माइंड के हिसाब से, कि अपने आप को समझ के कि मेरा क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, मुझे किस टाइप की सूट करेगी, तो उसी तरीके से इसने क्राइटेरिया रखा यूपीएससी ने। तो सबसे पहला क्राइटेरिया वो होता है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है वो सबसे फर्स्ट क्राइटेरिया होता है। हियर द फर्स्ट लाइन विच हैज बीन रिटन इन द सिलेबस इज करंट इवेंट्स ऑफ नेशनल एंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस, इट मींस इट इज हैविंग अ हैवी वेट, इसका सबसे बड़ा वेट है, करंट इवेंट्स ऑफ नेशनल एंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस। व्हाट डज इट मीन, न्यूज़पेपर इज वेरी मच इंपॉर्टेंट, इवन मोर इंपॉर्टेंट देन रीडिंग द बुक्स। न्यूज़पेपर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, if you are reading the newspaper daily, what does it mean, it means you are preparing 6 subjects in a go at a time, aap 6 subject prepare kar rahe ho if you are reading the newspaper, and trust me it will help you a lot. Which kind of newspaper, the Hindu, Indian Express, dono mein se koi bhi ek, only one, overdose nahi lena, theek hai na, the Hindu ya Indian Express, dono mein se any one of newspaper. If you are not able to read the newspaper today, then go for the analysis of the newspaper which are there in the YouTube. वो कर लो, तो दोनों में से कोई एक, पर क्या है, trust me, analysis of newspaper will not solve your problems until unless you are not reading the newspaper. Reading a newspaper helps you a lot in many spheres. पहला चीज, चीजों को जल्दी समझना, क्वेश्चन की डिमांड को समझने के लिए क्वेश्चन को रीडिंग करना जरूरी होता है। इन द सेम मैनर न्यूज़पेपर पढ़ने से जल्दी से ग्रैब करना कि क्या चीज लिखा है, वो चीजें आपके में आएंगी रीडिंग से। सेकंड, लिटरेचर इंग्लिश आता है कि किस टाइप का लिखा जाता है, आंसर वो आता है, एडिटोरियल लैंग्वेज आता है ना, तो रीडिंग ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और फोर्थ होता है ये एक्टिवली आपका माइंड इन्वॉल्व होता है, क्योंकि पढ़ना है, सुनना है तो थोड़ा सा कम, वो तो गाना भी सुनते हो क्या, एक्टिवली इन्वॉल्व होते हो, तो दैट्स व्हाई व्हाट आई एम सेइंग कि रीडिंग इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट, ठीक है। न्यूज़पेपर, उसका अल्टरनेट ये नहीं है कि आप यूट्यूब में जाके उसका एनालिसिस सुनो, यस आज नहीं पढ़ पाए तब आप न्यूज़पेपर का एनालिसिस सुनो, 5 days इन अ वीक एटलीस्ट यू शुड बी रीडिंग द न्यूज़पेपर, एटलीस्ट 5 days, 2 days हो सकता है यू हैव मिस्ड द न्यूज़पेपर, बट व्हाट आई एम सेइंग टिल द टाइम 2009 से जो मेरी हैबिट बनी है अभी तक मेरी खत्म नहीं हुई, मॉर्निंग में 1 hour 2 hour न्यूज़पेपर नहीं पढ़ता था, मेरे को मन नहीं आता, तो दैट हैबिट यू विल हैव टू डेवलप, इट विल डेवलप। डेवलप कैसे होगा, वॉट एवर द न्यूज़पेपर विच इज देयर इन योर होम, जो भी न्यूज़पेपर आता है उसी से स्टार्ट करो, इट मे बी बांग्ला, इट मे बी हिंदी, इट मे बी इंग्लिश, कोई भी न्यूज़पेपर हो वहां से स्टार्ट करो, ठीक है। एटलीस्ट वो पेपर में जो फोटो वोटो देख के खत्म कर देते थे, अब फोटो के अलावा कुछ चीजों को पढ़ भी लो, बॉलीवुड टॉलीवुड छॉलीवुड हॉलीवुड जो भी है उसको के अलावा बाकी चीजों को भी पढ़ो, आई एम नॉट सेइंग कि उसको मत पढ़ो, वैसे फीफा डिफा कुफा जो भी है
उफा ये सब को बाद में देखना, क्योंकि स्पोर्ट्स से क्वेश्चंस कम आते हैं यूपीएससी में, बाकी चीजों से क्वेश्चंस ज्यादा आते हैं। यस, डब्ल्यूबीसीएस में स्पोर्ट्स से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है ना। तो स्पोर्ट्स वाला पार्ट ऐसा है जो एक्सेप्ट 21 के ईयर के क्वेश्चन देख के लास्ट 10 ईयर्स तक नहीं पूछा था, और वो भी इसलिए कि ओलंपिक में परफॉर्मेंस हम लोग का अच्छा हुआ था, दैट्स व्हाई यूपीएससी ने स्पोर्ट्स पे क्वेश्चंस किया था, अदरवाइज यूपीएससी वाज नॉट आस्किंग द क्वेश्चन फ्रॉम द स्पोर्ट्स। सो नाउ यू कैन रीड सर्टेन लाइंस ऑफ द स्पोर्ट्स। मेरे टाइम में तो मैं लास्ट के दो पेज छोड़ देता था, बिकॉज मेरे पास टाइम नहीं था, दो आई वॉज हैविंग इंटरेस्ट बट मैं छोड़ देता था। बट नाउ 21 का पैटर्न देख के समझ आ रहा है कि स्पोर्ट्स पे भी अब यूपीएससी थोड़ा सा फोकस करेगा, और वो भी स्पेशल पार्ट पे। स्पेशल पार्ट मतलब क्रिकेट वगैरह तो रहेगा नहीं, श्योरली इस टाइप का रहेगा जो कि हमारा हेरिटेज टाइप का होगा, या हमारा ऐसा स्पोर्ट्स होगा जो कि वर्ल्ड लेवल पे हम लोग उसको रिकॉग्नाइज करवाना चाह रहे हैं, उस टाइप की कुछ चीजें होती है, उसपे रिलेटेड अवार्ड्स वाला है, वो सब चीजें क्वेश्चन मे बी आस्क्ड, ठीक है ना। अच्छा, तो व्हाट आई एम सेइंग कि करंट इवेंट्स ऑफ नेशनल इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस में थ्री पार्ट्स है, वन इज द नेशनल न्यूज, सेकंड इज द इकोनॉमिक्स न्यूज, थर्ड इज इंटरनेशनल न्यूज। दिस थ्री पार्ट्स आर वेरी मच इंपॉर्टेंट, एंड फोर्थ अगर होता है तो एनवायरमेंट का न्यूज, ठीक है। ये चार पार्ट कहीं पे भी मिलता है तो पढ़ लो, ठीक है। ओके, तो ये हुआ सिलेबस का फर्स्ट पार्ट विच आई वॉज सजेस्टिंग। सेकेंड वन वॉज हिस्ट्री ऑफ इंडिया एंड इंडियन नेशनल मूवमेंट, हिस्ट्री ऑफ इंडिया, whether I should be saying history of India or Indian history, दोनों का मतलब अलग अलग है, भारतीय इतिहास या भारत का इतिहास, है ना, दोनों में डिफरेंस होता है, थोड़ा सा इसको एनालाइज करोगे तो समझ आएगा, but presently what I wanted to show you, history of India and Indian national movement, these two parts are written, history of India भी लिखा है, Indian national movement भी लिखा है, what does it mean, क्या history of India में Indian national movement नहीं आते, जो आंदोलन हुए थे वो क्या हिस्ट्री ऑफ इंडिया का पार्ट नहीं है? यस, इट इज वेरी मच पार्ट ऑफ हिस्ट्री ऑफ इंडिया, तो व्हाई इट इज रिटन सेपरेटली हियर, क्यों लिखा है इसको अलग से? मतलब क्या है, यूपीएससी वांट्स फ्रॉम यू कि हिस्ट्री ऑफ इंडिया तो पढ़ो बट नेशनल मूवमेंट को सबसे ज्यादा वेटेज दो, इट इज सजेस्टिंग यू द सेम थिंग। हियर ऑल्सो यू कैन सी इंडियन वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडिया के ज्योग्राफी क्या वर्ल्ड के ज्योग्राफी से अलग होगा? नो, बट इट सजेस्ट कि वर्ल्ड ज्योग्राफी के साथ इंडिया के ज्योग्राफी पे ज्यादा फोकस करो। इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस, पर्टिकुलरली कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटिकल सिस्टम, पंचायती राज, पब्लिक पॉलिसी, राइट्स इश्यूज, नाउअडेज दीज पार्ट्स जो लिखा है जिसमें एटसेट्रा डाल दिया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है पॉलिटी का, कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटिकल सिस्टम्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। अभी तो सुप्रीम कोर्ट का बहुत सारे जजमेंट आ रहे हैं, और अच्छे अच्छे जजमेंट्स आ रहे हैं, तो ये जजमेंट्स होते हैं ना, वो आपके कॉन्स्टिट्यूशन के क्लैरिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, है ना। तो ये इंडिया का पॉलिटी एंड गवर्नेंस आपके लाइफ में भी इसलिए इंपॉर्टेंट है कि व्हाई, बिकॉज यू विल बी अ डीएम, यू आर द ब्यूरोक्रेट, यू आर अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द सेंटर इन द स्टेट, स्टेट में सेंटर के रिप्रेजेंटेटिव हो, तो यू शुड बी नोइंग द पॉलिटिकल सिस्टम विच आर देयर, विच एग्जिस्ट, एंड ऑन द मैनर विच रन्स, इट रन्स, है ना, म्युनिसिपैलिटी कैसे चलता है, हाई कोर्ट कैसे चलता है, स्टेट के कोर्ट्स, सेशंस कोर्ट्स कैसे चलते हैं, ये सब चीजों के बारे में थोड़ा क्लैरिटी होना चाहिए। एंड व्हाट आर द पावर्स यू आर हैविंग एज अ डीएम, एज अ आईपीएस, कैसे पावर है, ये सब जानने के लिए इंडियन पॉलिटी डाला गया आपके में। देन इकोनॉमिक्स एंड सोशल डेवलपमेंट, डेवलपमेंट ग्रोथ से ज्यादा अच्छा टर्म है ना, ग्रोथ से ज्यादा अच्छा टर्म है डेवलपमेंट, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ऐसा डेवलपमेंट जो कि सस्टेन करे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, पॉवर्टी को इरेडिकेट करे, इंक्लूसिव हो, मीन्स ऑल द स्फीयर्स ऑफ द सोसाइटी शुड बी इंक्लूडेड इन द डेवलपमेंट, ठीक है ना। इसी में राइट विंग, लेफ्ट विंग जो भी है, जो एक्सट्रीमिज्म जो आता है, वो सब इसी में आएगा। सोशल सेक्टर इनिशिएटिव्स, जनरल इश्यूज ऑन एनवायरमेंट, इकोलॉजी, बायोडाइवर्सिटी, क्लाइमेट चेंज, दैट डू नॉट रिक्वायर पीएचडी, जो पीएचडी नहीं रिक्वायर्ड है वैसे चीज पढ़ना है, ये सारे चीजों में पीएचडी करना नहीं है, पीएचडी नहीं करना, ओनली द थिंग्स व्हिच आर रिक्वायर्ड फॉर द डिसीजन मेकिंग यू विल हैव, बिकॉज़ व्हाट विल हैपन, मैं आई हैड अटेंडेड द मीटिंग्स ऑफ द कैबिनेट सेक्रेटरीज, कैबिनेट चीफ सेक्रेटरी सॉरी, उनका मीटिंग मैंने अटेंड किया है, स्टेट के जो होते हैं, तो उसमें आई हैव सीन कि दे हैव द ब्रॉडर नॉलेज ऑफ ऑल द स्फीयर्स, एंड दे वांट स्पेसिफिक इनपुट्स फ्रॉम डिफरेंट डिपार्टमेंटल हेड्स, उनसे पूछते हैं, जैसे फ्लड आने वाला था, मतलब मॉनसून के पहले एक मीटिंग हुआ था, तो मैं बैठा था उसमें,
उसमें व्हाट आई हैड सीन, ये जून का टाइम था, देखो मॉनसून आ रहा है, टेलीकॉम डिपार्टमेंट आर यू प्रिपेयर, टेलीकॉम के जो भी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर थे एयरटेल जियो बीएसएनएल उन लोग बुला के, व्हाट आर यू प्रिपेयर, डू यू हैव वो बाढ़ राहत केंद्र का जो नंबर वगैरह होता है ना वो सब नंबर है, अपने डिपार्टमेंट से बोला कि आपने क्या कोऑर्डिनेट कर लिया, कि फ्लड वगैरह कंट्रोल के लिए कुछ मैकेनिज्म है, म्यूनसिपैलिटी से पूछा कि आपका जो सीवेज है क्लियर है, ड्रेनेज क्लियर है, ओके, फिर इसका डैम वाले से पूछा, जो इरिगेशन डिपार्टमेंट से पूछा कि आपके पास ये चीजें रेडी है, कितना डैम का चेक कर लिया कि कितना मजबूती है क्या है, फिर इसके बाद मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट से डू यू हैव द वार्निंग सिस्टम, कि जब भी ऐसा कुछ होगा तो डू यू हैव द वार्निंग सिस्टम, इस तरीके से हर स्पेयर्स को एक फ्लड के लिए कितने लोगों को प्रिपेयर करेंगे, समझो हॉस्पिटल को पूछेंगे, जो जो मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव होगा उनको पूछेंगे कि वेदर यूर हॉस्पिटल्स आर इक्विप्ड विद द बेड्स, बेड्स और सारे फैसिलिटीज हैं, यस, क्योंकि इस सीजन में बहुत सारे पेंडेमिक्स भी आते हैं, है ना, एपिडेमिक्स पेंडेमिक्स जो भी हैं, ये सब चीजें आती हैं इस कंडीशन में, फिर इसके बाद देखा जाएगा कि रिहेबिलिटेशन सेंटर रेडी है कि नहीं, तो यू कैन सी कि टेलीकॉम इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी से पूछेगा कि ऐसा वायर वगैरह कट जाएगा तो व्हाट विल हैपन, सो यू कैन सी जस्ट बिकॉज ऑफ फ्लड कितने सारे डिपार्टमेंट को इन्वॉल्व करना है, इफ यू हैव द नॉलेज कि क्या क्या चीजें हो सकती है, देन ओनली यू विल बी एबल टू अकोमोडेट दोज पीपल, है ना, और उनको गाइडलाइन दे पाओगे, सो दैट्स व्हाई यू नीड अ विड्थ, इसलिए ये सब सब्जेक्ट पढ़ाया गया, सो दैट यू शुड बी नोइंग द नॉलेज द थिंग्स, ठीक है ना, जनरल साइंस की रिक्वायर्ड है, अरे अगर आपको पता है कि कोविड कैसा फैलता है उसके लिए आपको जनरल साइंस की रिक्वायरमेंट है ना, डेंगू फैला है सपोज आपके एरिया पे, डेंगू फैला है, मलेरिया फैला है, तो उस कंडीशन में आप क्या स्टेप्स लोगे, उसके लिए आपको रिक्वायर्ड तो पता होगा कि ये चिकनगुनिया में डिफरेंस क्या है, डेंगू में क्या डिफरेंस है, क्या क्या पॉसिबिलिटीज है, क्या नया वेरियंट आ गया तो उसका एनालिसिस करवाने के लिए भेजना पड़ेगा, लेबोरेटरी को इक्विप्ट करना पड़ेगा, तो इन दिस मैनर एज अ डीएम आपको डिसीजन लेने हैं इन सब फील्ड में, है ना, सो दैट्स व्हाई यू शुड बी हैविंग सर्टेन नॉलेज अबाउट दिस, एंड उसी सोच के ही आपको ये सब पढ़ाया जा रहा है, सही बताना, एग्जाम क्लियर करना ऑटोमेटिकली हो जाएगा अगर इसका कंसेप्ट आ जाएगा इन चीजों का, व्हाट माय पॉइंट, देन सेकंड जो पेपर है ये सीसेट का पेपर है, सीसेट का जो सॉरी ये जो सेकंड पेपर है सीसेट के पेपर है, इसमें क्या है, यू कैन सी कॉम्प्रिहेंशन, समझ, इंग्लिश का कॉम्प्रिहेंशन मानिश है, interpersonal skills including communication skills, you should be able to communicate your subordinates, aapke boss, in logo ko aap communicate kar pao ki what is the scenario, which what is the happening with the society and city mein kya problems hai, logical reasoning and analytical ability, you have the data, data ke basis pe you will be able to decide ki agar is season mein itne bacche admit hue hain matlab kuch na kuch issues hain, issues mein kya hai, kuch to aise issues hain jo aapke control mein hain, decision making and problem solving, and a general mental ability, basic numeracy. देखो आपको figure देख के समझ नहीं आया कि ये चीजें ऐसी हो रही है, तब तक आप कैसे decisions लोगे, ठीक है ना, तो इसलिए charts, graph, table, ये सबको देख के जितना जल्दी analyze कर सको उतना better है. देखो nowadays what is happening, जो business का administration है और जो government का administration है दोनों same line पे चल रहा है, what you have observed, है ना, और दोनों को profit making बनाया जा रहा है, है ना, द कंपनी विच इज नॉट प्रॉफिट मेकिंग एंड गवर्नमेंट कंपनी विल नॉट बी देयर, है ना, वो सस्टेन नहीं करेंगे, मतलब हर जगह अकाउंटेबिलिटी इज बीइंग चेक्ड, इवन गवर्नमेंट मशीनरीज आल्सो ब्यूरोक्रेट्स को भी काफी अकाउंटेबिलिटी चेक किया जा रहा है ना, व्हाट यू हैव ऑब्जर्व, तो इट मीन्स क्या है कि आपको अपना सैलरी जस्टिफाई करना है, जस्टिफाई तो करना ही, अपना सैलरी अपना पोजिशन जस्टिफाई करना है, अगर आप अपने डिस्ट्रिक्ट में एफिशियंसी ला सकते हो या गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के जो स्कीम्स हैं उसको इम्प्लीमेंट करवा सकते हो, देन ओनली योर एफिकेसी ऑफ योर स्किल्स एंड ऑल द थिंग्स विल बी जज्ड, ये चीज तो है कि आप कितना कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो, आप वेदर आप जॉब को सेटिस्फाई कर पा रहे हो कि नहीं, सो दैट्स व्हाई ये चीजें को डाला गया है, अगर इस एंगल से सोचो ना तो ये यूपीएससी एग्जामिनेशन बहुत सिंपल है, जो आपसे एक्सपेक्ट कर रहा है, जॉब का आपको पूरा क्लियर डेटा दे दिया कि ये चीजें उसको रिक्वायर्ड है और ये होनी भी चाहिए, एज अ पर्सन एज अ वोटर आल्सो यू शुड बी नोइंग दिस थिंग, दैट्स व्हाई व्हाट द मोटो व्हिच वी आर हैविंग कि यूपीएससी फॉर ऑल, इवन रिगार्डलेस ऑफ यू आर अटेम्प्टिंग फॉर द यूपीएससी एग्जामिनेशन और नॉट, यू शुड बी प्रिपेयरिंग फॉर यूपीएससी एग्जामिनेशन, क्यों पता है, ये ना आपकी लाइफ के डिसीजन सही कर देगा, ये प्रिपरेशन जो है ना लाइफ डिसीजन, नॉट ओनली लाइफ डिसीजन, पूरे लाइफ का डिसीजन तो छोड़ो, इसके अलावा आपके फ्यूचर जनरेशन के लिए जो डिसीजंस लोगे ना कि बेबी को कहाँ कौन सी क्लास में किस जगह पे क्या पढ़वाना है, सबका ब्रॉडर व्यू ग्लोबल व्यू आपके पास होगा,
Because as an administrator, your thought should be global and your action should be local. ठीक है ना, आपका thought जो होता है वो global होना चाहिए and action should be local. ठीक है, यही part तो वो judge करता है आपसे. आपको English का knowledge है पर आपको most of the time बांग्ला और हिंदी में बात करना है कि नहीं? यही तो होगा, आपका English कहाँ जाएगा, कोई हो रही है, क्योंकि किसी से बात ही नहीं हो रही है. Until unless you are not IFS officer, Indian Foreign Services officer को छोड़ दो, तो आपका English का use ही नहीं होता. Most of the time आपको नीचे लोग से ही बात करना है. तो दैट्स वाई जो जो चीजें हम लोग बैरियर सोचते थे कि यूपीएससी एग्जामिनेशन में क्या क्या ये चीजें बैरियर है, वो दोज आर नॉट बैरियर्स. लैंग्वेज इज नॉट बैरियर. दे आर नॉट एक्सपेक्टिंग यू टू बी द प्रोफिशिएंट इन इंग्लिश. ओनली द थिंग इज यू शुड बी एबल टू एक्सप्रेस द थिंग्स इन इंग्लिश. ये चीज बस होनी चाहिए, अदरवाइज कुछ रिक्वायर्ड नहीं. अच्छा, मेन्स एग्जामिनेशन में क्या लिखा है? देखो, हम लोग को सबसे अच्छा गाइड क्या होता है पता है? मेंस एग्जामिनेशन या प्रीलिम्स का गाइड में नोटिफिकेशन जो आता है यूपीएससी का, फरवरी में नोटिफिकेशन आया, उसमें लिखा है मेंस में वो आपसे क्या एक्सपेक्ट करता है, इंटरव्यू में आप क्या एक्सपेक्ट करते हो. आप यूपीएससी का नोटिफिकेशन या किसी भी एग्जाम का नोटिफिकेशन सिर्फ इसलिए लगाते हो कि लास्ट डेडलाइन कब है जब फॉर्म भरना है ना, उसी के लिए यूज करते होगे. एंड इट हैपेंस विद मी आल्सो, इट हैज हैपेंड विद मी आल्सो. मैंने यूपीएससी का नोटिफिकेशन जब भी आता था, हाँ कब लास्ट डेट है, कब तक फॉर्म भरना है, कौन सा साइट में भरना है, वेदर आई एम एलिजिबल और नॉट, ओनली थिंग वही चीज में पढ़ूंगा. वो सिलेबस हो सकता है, उसमें से निकालूंगा. बट आई विल नेवर सी दैट व्हाट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ यूपीएससी एग्जामिनेशन. मेंस एग्जामिनेशन में इसने क्लियरली लिखा है कि क्या क्या चीजें वो आपसे एक्सपेक्ट करता है. द कैंडिडेट मस्ट गिव रिलेवेंट मीनिंगफुल सक्सिंक्ट आंसर, लिखा हुआ है इसमें. यहाँ इसमें बोला है कि डेप्थ ऑफ अंडरस्टैंडिंग, लिखा हुआ है ये चीजें यूपीएससी के नोटिफिकेशन में. तो यू कैन सी कौन कौन से मेंस के पेपर होते हैं. मेंस के पेपर में एक इंडियन लैंग्वेज का पेपर होगा, पेपर ए जिसको बोलते हैं, इंडियन लैंग्वेज. इंडियन लैंग्वेज मतलब यू कैन चूज हिंदी, यू कैन चूज बंगला, जो भी 8 शेड्यूल में जितने लैंग्वेज हैं वो सारे में से कोई भी एक लैंग्वेज चूज कर सकते हैं. क्वालिफाइंग है, इसमें 25% मार्क्स लिया है तो आप क्लियर हो गया. सेकेंड पेपर होता है इंग्लिश का, इंग्लिश कंपल्सरी है आपको. जैसे पहला, ये दो पेपर जो है, ये दोनों पेपर आपको देना ही है, दोनों में 25% मार्क्स लिया, दैट इज ओके. थर्ड पेपर है एसी, इसके मार्क्स आपको फाइनल राउंड में दिखेंगे. एसी का पेपर में 250 मार्क्स का पेपर है. दो एसी का पेपर होता है, 1 and 2, दो पेपर मीन्स दो क्वेश्चंस होते हैं. इसके 5-6 ऑप्शंस होंगे, इसके 5-6 ऑप्शंस होंगे, दोनों 125, ये 125 मार्क्स का, ये 125 मार्क्स का. इस तरीके से एसी पेपर में दो क्वेश्चंस होते हैं, 125 मार्क्स एंड 125 मार्क्स एच. हम लोग के समय में सिर्फ एक ही ऐसे होता था, तो वो थोड़ा सा गलत था. क्यों था? क्योंकि बाय द वे कोई टॉपिक नहीं पता, पूरा 250 मार्क्स में लग गया, पांच टॉपिक में से मुझे नहीं पता. तो दैट्स द थिंग, एसे का पेपर इंपॉर्टेंट है बिकॉज 250 मार्क्स इसमें भी है और 250 मार्क्स अगले वाले में भी है, जिसमें इंडियन हेरिटेज, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सोसाइटी, एवरीथिंग इज देयर, उसमें भी 250 मार्क्स है. जीएस पेपर 2, इसमें पॉलिटी, इंटरनेशनल रिलेशन, गवर्नेंस, कॉन्स्टिट्यूशन, दीज आर द पार्ट. पेपर 3, इकोनॉमिक्स, एनवायरमेंट, साइंस एंड टेक, बायोडाइवर्सिटी, डिजास्टर मैनेजमेंट, 250 मार्क्स. देन एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड, 250 मार्क्स. ऑप्शनल पेपर, ये आपका ऑप्शनल है. ऑप्शनल मतलब देना नहीं देना वाला ऑप्शनल नहीं है, कौन सा सब्जेक्ट लेना है वो ऑप्शनल है. यू कैन चूज सोशियोलॉजी, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ज्योग्राफी, whatever the subject you can choose. But the option कैसे choose करना है, I'll be telling you in the later classes कि कैसे choose करना है. तो ये हुआ total 750 marks के paper, total 750 marks का paper हुआ. And plus personality test 275 marks का paper, 2025 marks के total paper होता है. इसमें trust में अगर once इसका 50% भी ले आया, चलो 1050 marks ले आया या 1000 भी marks ले आया, trust में you will be in top 100. है ना, इतना भी 50% बस मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आपसे, ज्यादा नहीं एक्सपेक्ट कर रहा, 50% ले आओ. और नॉट ओनली इन मेंस एग्जामिनेशन, यूपीएससी के किसी भी राउंड में आप 50% मार्क्स ले आओ, आई विल बी मोर देन हैप्पी. 50% मार्क्स आई एम से, वहां पे 200 से 100 ले आओ. कहाँ पे? वो प्रीलिम्स वाले पे पेपर में. मेंस में 2025 में से 1000 ले आओ. एंड इंटरव्यू में 275 का कितना होगा, 160 के आसपास है ना, वो ले आओ. 140 सॉरी है ना, 140 ले आओ, तो आई विल बी हैप्पी. तो ये सब मिला के डेफिनेटली यू विल बी सिक्योर इन टॉप 200.
ना, और आईएएस आईपीएस आपको कहीं नहीं जा रहा है, ठीक है। ये चीजें हैं, ऑप्शनल सब्जेक्ट इतने सारे हैं, इसमें से कोई भी ऑप्शनल यू कैन चूज। एक ऑप्शनल के दो पेपर होते हैं, एक ही ऑप्शनल यू हैव टू चूज, है ना। इसमें से जो रेड कलर है वो बहुत पॉपुलर ऑप्शनल्स हैं, नॉर्मली इसके गाइडेंस एंड टीचर्स इजिली अवेलेबल हो जाते हैं। फॉर द रेस्ट ऑफ द ऑप्शनल्स टीचर द अवेलेबिलिटी ऑफ टीचर एंड मटेरियल्स आर लेस, तो यू विल हैव टू डिपेंड अपॉन यूर ओन कैपेबिलिटी। लाइक जो कनिष्क कटारिया है, मैथ्स लेके ऑप्शनल ये किए थे, कनिष्क कटारिया टॉपर थे, सीधा फर्स्ट रैंकर, उन्होंने मैथ्स लिया था, पर मैथ्स से बहुत कम लोग सेलेक्ट होते हैं, बहुत कम लोग सेलेक्ट होते हैं, बट ही हैड द गट फीलिंग कि उसको पता था कि मैथ्स मेरा बहुत अच्छा, आई विल बी एबल टू सिक्योर ऑन द बेसिस ऑफ मैथ्स ओनली, तो उसी में ही खींच लिया उन्होंने मार्क्स, ठीक है ना। पर्सनालिटी टेस्ट में इतने सारे ट्रेट्स चाहिए, ये सारे पर्सनालिटी टेस्ट में लिखा हुआ है कि यूपीएससी व्हाट एक्सपेक्ट यू, व्हाट एक्सपेक्ट फ्रॉम यू, ये लिखा हुआ, ठीक। बुक्स की क्या क्या रिक्वायरमेंट है, बुक्स का यू कैन नोट इट डाउन, और एल्स यू कैन टेक 10 बुक्स का जो रिक्वायरमेंट है वो आप ले सकते हो डिपार्टमेंट से भी, हमारे इंस्टीट्यूशन से भी। यहाँ पे देखो, आपको मॉडर्न हिस्ट्री के लिए एक ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया की रिक्वायरमेंट होती है, इस टाइप की बुक होती है ना, ये एक बुक की रिक्वायरमेंट है हिस्ट्री के लिए, मॉडर्न हिस्ट्री के लिए। आर्ट एंड कल्चर का नितिन सिंघानिया है, बट इट इज नॉट नेसेसरी कि इसके लिए पूरा बुक पढ़ो नितिन सिंघानिया के, है ना। आर्ट एंड कल्चर का कुछ पार्ट आप उठा सकते हो, और एल्स एक ओक ब्रिज पब्लिकेशन की आती है, ओक ब्रिज पब्लिकेशन की, उसका भी आर्ट एंड कल्चर बहुत अच्छा है। इनफैक्ट नितिन सिंघानिया इतना मोटा कर दिया बुक को कि अब उसको ना आर्ट एंड कल्चर के इतना पढ़ने से मतलब नहीं है, उससे अच्छा ओक ब्रिज का यू कैन गो फॉर। देन वर्ल्ड हिस्ट्री का अर्जुन देव की बुक आती है, अर्जुन देव वॉज द राइटर फॉर द एनसीईआरटी बुक्स ऑल्सो, एनसीईआरटी बुक्स का ये राइटर है, और इनका अपनी बुक भी है। तो अगर आपको एनसीईआरटी का ओल्ड बुक मिलती है वर्ल्ड हिस्ट्री की, दैट इज सफिशियंट, वर्ल्ड हिस्ट्री को उन लोग जानना है, ठीक है ना। इसके लिए हमारा जो यूपीएससी जीओआईएस का नोट्स मिलेगा आपको, हैंड आउट, वो भी काफी है, ठीक है, वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए। इसके लिए यू डोंट हैव टू बाई अ बुक। एंड हिस्ट्री में ही क्या होता है, एंशियंट एंड मिडिवल के लिए मैं आपको जो जो बुक बता रहा हूँ, हो सकता है जो टीचर आए वो आपको दूसरा बताए, पर ये जनरलाइज बुक है जो सब के लिए होती है, अब उसमें से कोई टीचर अपने हिसाब से वैरी कर सकता है, है ना। एंशियंट एंड मिडिवल के लिए दो सोर्स होता है, या तो आप लोगों को जो बुक मिली होगी पूनम दलाल दहिया, दैट इज वेरी गुड बुक, पूनम दलाल दहिया वाली, एंड सेकेंड या तो उसमें से तमिलनाडु हिस्ट्री बुक आती है, तमिलनाडु हिस्ट्री बुक की दो कॉपी है, 11th, 12th का एंशियंट एंड मिडिवल लिखा हुआ, वो बहुत अच्छे से मेंशन है उसमें, उसका ई बुक भी आपके जो ऐप है जीओआईएस ऐप डाउनलोड किए होगे तो उसमें से आप देख सकते हो, वो मिल जाएगा आपको वहां से। सो तमिलनाडु हिस्ट्री बुक से एंशियंट एंड मिडिवल, और एल्स पूनम दलाल दहिया का, दोनों में से कोई भी एक से करना है, किसी एक से एम्स है ना। देन ये जीसी लियोंग की आपको बुक मिली होगी, इस टाइप की होती है, ब्लैक कलर की आ गई अब, येलो कलर की होती थी ये ज्योग्राफी के लिए रिक्वायर्ड होता है, वो चियाओ लियोंग की बुक है, वेरी गुड बुक है, तो आप इसको प्रेफर कर सकते हो। एंड ज्योग्राफी ऑफ इंडिया बाई माजिद हुसैन, इस टाइप की होती है बुक, ये ज्योग्राफी के लिए ये दो बुक अलॉन्ग विथ एटलस, है ना, ये तीन चीजों की रिक्वायरमेंट होती है, ये तीनों चीजें, ये तीन बुक काफी है ज्योग्राफी के लिए, और उसके अलावा एनसीईआरटी का मैं बताऊंगा कौन कौन सा चाहिए। और न्यूज़पेपर आपको रिक्वायर्ड है, द हिंदू का न्यूज़पेपर, है ना, ये बहुत रिक्वायर्ड है। पॉलिटिकली बहुत बाइबल जो बुक है लक्ष्मीकांत है, एवरीवन विल रीड फ्रॉम द लक्ष्मीकांत इटसेल्फ, और लक्ष्मीकांत भी खुश होकर मोटा होता जा रहा है ना, तो ये है लक्ष्मीकांत की बुक, इस टाइप की बुक रहेगी। अब 7th एडिशन आ चुका है, आप लोग को अगले एडिशन वाली बुक मिली होगी, है ना। इंडिया ईयर बुक अभी नहीं निकलेगा, हर साल पब्लिश होता है, लाइक अराउंड फेब्रुअरी 23 में ये पब्लिश होगा, सो फॉर दैट ईयर ओनली इट इज इम्पॉर्टेंट। सो इफ यू आर अटेम्प्टिंग फॉर 23, देन ओनली बाई दिस बुक फ्रॉम योर बुक फेयर में ही लॉन्च होती है नॉर्मली, फेब्रुअरी में जो बुक फेयर लगेगा कोलकाता में, यू कैन गो देयर, और एल्स पब्लिक डिविजन का ऑफिस है कोलकाता में एस्प्लेनेड में, देयर ऑल्सो यू विल बी गेटिंग दिस बुक, इंडिया ईयर बुक, ठीक है ना। ये इंडिया ईयर बुक की पीडीएफ भी आ जाती है, तो पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हो लेटर ऑन। तो ये दो बुक है जो कि आपको पेपर टू के लिए रिक्वायर्ड होता है। इसके अलावा गवर्नेंस का कुछ पार्ट है जिसके लिए हम लोग नोट्स हैंड आउट्स प्रोवाइड कर देते हैं, तो आपको बुक्स पढ़ने की जरूरत नहीं है। पेपर थ्री का जो है, पेपर थ्री में एनवायरमेंट की एक बुक आप लोग को मिली होगी,
वो भी वो ब्रिज पब्लिकेशन की है, वो ज्यादा अच्छी बुक है। पहले हम खुलर सजेस्ट करते थे, नाउ इट इज आप लोगों को जो इंस्टीट्यूट से मिलेगी वो जो बुक वो ज्यादा अच्छी बुक है एनवायरनमेंट के। ऐसा नहीं कि हम लोग एमआर टाइप का कि जो बुक पब्लिशर हम लोग को देगा वही आपको सजेस्ट करेगा, ऐसा कुछ नहीं है ना। तो हम लोग जो बुक सजेस्ट कर रहे हैं दैट इज रियली वर्थ ऑफ दैट, ठीक है ना। तो एक एनवायरनमेंट की नाउ इट इज, पहले हम लोग शंकर आइस बोलते थे, फिर इसका खुलर दिए, नाउ अब हम लोग वो ब्रिज का, क्योंकि एनवायरनमेंट मेरा सब्जेक्ट है, सो आई एम कॉन्फिडेंट कि दिस बुक इज वेरी गुड, ठीक है। इंडिया ईयर बुक तो लिख दिया, एआरसी रिपोर्ट लगेगा डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए, वो हम लोग नोट्स दे देंगे आपको। इंडियन इकोनॉमी में रमेश सिंह का अब छोड़ सकते हो, मोटी हो गई है इसलिए, है ना। हम लोग को चाहिए गणेश चंद्रन की बुक, शंकर गणेश की बुक होती है, तो छोटी बुक होती है, हम लोग वही बुक रिफर कराएंगे जो कि आप अपने जीवन में, जीवन काल में आप उसको पढ़ सके और समझ सके, है ना। जीवन काल में अगर व्यतीत हो गया और आप पढ़ नहीं पाए तो ऐसी बुक, ऐसी पुस्तक, ऐसी किताब का क्या तात्पर्य, है ना। तो वैसा ही है, वॉट द बुक विल बी सजेस्टिंग, एटलीस्ट यू शुड बी इन द पोजिशन दैट वन एंड हाफ ईयर जो है 18 months है उसमें खत्म कर पाओ। सो दैट्स द थिंग। पेपर फोर के लिए अगेन पहले लक्ष्मीकांत हम लोग रिफर करवाते, लेक्सिकॉन रिफर करवाते थे, नाउ इट इज आपको जो बुक मिलेगी, मैं उनका साउथ इंडियन में हर बार नाम बोलता हूँ उनका, जो भी है हाँ, आपको जो बुक मिलेगी वो वही वाला आपको यूज करना है, ठीक है, एथिक्स के लिए। और इसके अलावा हाँ, और सीसेट के लिए ये बुक्स अभी भी रेफरेबल है, ये सारी बुक्स को सीसेट के लिए यूज होता है। सीसेट में बुक्स, एक बुक उठाओ लाइब्रेरी से, उठाओ किसी भी लाइब्रेरी से, हमारे यहाँ से बोरो कर लो और जाके सॉल्व करके फिर वापस कर दो। यानी इसके लिए बुक्स की रिक्वायरमेंट से ज्यादा आपको सॉल्व करके जितनी बुक्स मिल सके उतना सॉल्व करो क्वेश्चंस को, उतना बेटर है। पहले तो प्रीवियस ईयर के सीसेट के पेपर सॉल्व करो, सो दैट यू विल बी गेटिंग अ आइडिया कि कहाँ से कौन सी बुक उठानी है। एनसीईआरटी के लिए इतनी सारी बुक्स हैं जो कि पढ़नी है, एक दिन में एक एनसीईआरटी बुक खत्म करना है, इस मंथ में खत्म कर दो सारी एनसीईआरटी बुक्स, ठीक है ना। अब ऐसा नहीं कि क्लास सिक्स में पूरा साल भर पढ़े तो अभी भी साल भर पढ़ेंगे, है ना, दैट शुड नॉट बी। सो ये सब बुक्स एक एक दिन की है, वन डे, समटाइम्स तो दो बुक होती है एक ही दिन में खत्म होने वाली है। तो हियर ओनली इट विल टेक टाइम, क्लास टेंथ वाले में थोड़ा सा टाइम लगेगा, अदरवाइज यहाँ तक तो आपको सीधा चौका छक्का मारना है स्लॉग ओवर टाइप से, ठीक है ना। एंड क्लास इलेवंथ की अगेन दिस टू बुक्स फॉर ज्योग्राफी इज बाइबल, दिस टू बुक्स फॉर ज्योग्राफी क्लास इलेवंथ इज बाइबल। ये बुक्स आप डाउनलोड भी कर सकते हो फ्रीली, है ना, आप कहाँ से, नेट पर सर्च मत करना, मैं कैसे करना है मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। एंड क्लास ट्वेल्थ की एक ह्यूमन ज्योग्राफी की बुक है, दैट इज ऑल्सो वेरी गुड, बट आई विल बी टेलिंग, जब मेरा सब्जेक्ट मैं पढ़ाना चालू करूंगा तो आई विल बी टेलिंग कि क्या क्या पढ़ना है करके, ठीक है ना। तो ये मैं जनरलाइज आपको चीजें दिया, अपार्ट फ्रॉम दिस वॉट आर द थिंग्स विच यू कैन रेफर इफ यू गेट टाइम। इसमें राज्यसभा का न्यूज चैनल, आजकल संसद टीवी हो गया, संसद टीवी, जिसमें हम लोगों का एक ग्रुप है जीओआईएस का वाइब्रेंट ग्रुप करके, जिसमें सारे बैचेस के सारे लोग हैं। देयर आई एम शेयरिंग सर्टेन लिंक ऑफ द संसद टीवी चैनल, उसमें बहुत अच्छे से डिस्कशंस होते हैं, पैनल में बहुत अच्छे मेंबर्स होते हैं, ऐसा नहीं कि हल्ला हो रहा है वैसे कुछ नहीं होता, एकदम आराम से डिस्कशन होता है, एंड दैट इज वेरी मच हेल्पफुल, ठीक है। तो राज्यसभा का न्यूज चैनल इज इम्पॉर्टेंट, मिनिस्ट्री की वेबसाइट्स एनवायरमेंट की जो अपडेट होते रहती है वो इम्पॉर्टेंट, ऑल इंडिया रेडियो FM 9 PM का न्यूज जो होता है दैट इज क्वाइट गुड। PIB को सब्सक्राइब करके रखे रहो फेसबुक वगैरह में, पब्लिक प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, ये रॉ फॉर्म में देता है कोई न्यूज को, एंड उसके बेसिस पे फिर बाकी लोग एनालिसिस करके कुछ भी कुछ निकालते रहते हैं। तो ये रॉ फॉर्म में जो वीडियो, रॉ फॉर्म में जो इन्फॉर्मेशन आता है वो PIB से आता है। विकास मीडिया इकोनॉमिक्स के कुछ टर्म्स को समझने के लिए हेल्प करता है, और तमिलनाडु हिस्ट्री बुक आई हैव टोल्ड यू, सॉरी। तो ये सारी चीजें हैं जो हम लोग को करनी है, एकदम ओवर बर्डन मत समझो, एकदम धीरे धीरे करके जाएंगे हम लोग। हाँ, बट दिस पार्ट जो है एनसीईआरटी का, यू कैन स्टार्ट एनसीईआरटी को अभी से स्टार्ट कर सकता हूँ, ठीक है। नाउ थोड़ा सा मैं आप लोग से इंटरेक्ट करना चाहूंगा इस बीच में, क्योंकि इस बीच में बहुत सारे क्वेश्चंस आपके माइंड में आए होंगे, हेजिटेशन के कारण से यू आर नॉट आस्किंग द क्वेश्चंस, तो आई विल बी टेकिंग सर्टेन क्वेश्चंस, देन अगेन आई विल बी जंपिंग टू द ज्योग्राफी पार्ट। कोई क्वेश्चंस अगर है तो यू कैन आस्क मी।
अच्छा एक चीज और बोलना था आपसे, देखो ये 18 months एक तपस्या है, तपस्या है. व्हाट डज इट मीन कि यू विल हैव टू प्रिपेयर योर बॉडी. क्या है कि जैसे सिटिंग हैबिट होता है, सिटिंग हैबिट हुआ एंड आल्सो यू विल हैव टू इम्प्रूव अपॉन योर इम्यूनिटी सिस्टम. देखो क्या है, जब सब तबीयत खराब होती है, अभी तो मैं ही खुद ही रहा हूँ, जब तबीयत खराब होती है तो अननेसेसरी 4 days 5 days का टाइम जाता है, isn't it? एंड आई कैन नॉट अफोर्ड टू मिस 4 to 5 days, बिकॉज इस 4 to 5 days में अगर मैंने 4 नंबर के मार्क्स का कुछ पढ़ लिया तो 4,000 से 5,000 एस्पिरेंट मेरे से पीछे हो जाएंगे. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? तो दैट्स वाई वाई वॉट आई एम सेइंग कि इफ आई एम मिस आई एम हैविंग अ स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी सिस्टम. स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी सिस्टम मतलब क्या है? वो जो चीजें मैं खा रहा हूँ सही, सोने का हैबिट, स्पोर्ट्स या खेलने का, आधा घंटे का जो वॉक करने का, ये जो भी है, योगा मेडिटेशन जो भी आप प्रेफर करते हो, वो एक होना चाहिए. तो मेक श्योर कि 7 आवर्स की नींद होनी चाहिए फ्रॉम टू डेट, सर 7 घंटे की नींद लेना ही है 7 आवर्स के. जो मैं पढ़ रहा हूं अगर मैं उसको रिटेन नहीं कर पाया तो मेरे पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, इजंट इट? इफ आई एम नॉट एबल टू रिटेन द थिंग व्हिच आई हैव रेड टुडे, इट मींस माय टुडेज टाइम हैज बीन वेस्टेड कंप्लीटली. तो व्हाट डज इट मीन? मेरा मतलब ये है, तो इट मींस द थिंग्स विच आई एम रीडिंग शुड बी रिटेन एंड इट शुड बी रिप्रोड्यूस सो दैट आई कैन गेट द रिजल्ट्स, है ना? यही तो मेरा टारगेट है ना. तो इसके लिए शॉर्ट टर्म मेमोरी से लॉन्ग टर्म मेमोरी में ले जाने का काम होता है स्लीप. जब सोते हो तो क्या है, गार्बेज इंफॉर्मेशन हट जाते हैं. जैसे मैंने रास्ते में आया, किसी आदमी को देखा, कोई कलर का कपड़ा पहना था, कोई दुकान वाला बैठा हुआ था, सब्जी बेच रहा था, ये सारे इंफॉर्मेशन मेरे मेरे माइंड में है. तो वो सब गार्बेज इंफॉर्मेशन है. आज मेरे को याद है थोड़ा बहुत, पर 3 4 दिन बाद याद नहीं रहेगा, इजंट इट? बिकॉज माइंड नोज की विच इंफॉर्मेशन यू विल हैव टू कीप एंड विच इंफॉर्मेशन यू विल हैव टू पुट इन गार्बेज. तो शॉर्ट टर्म से लॉन्ग टर्म ले जाने का काम होता है स्लिप. स्लिप सिर्फ वो इंपॉर्टेंट चीजों को लॉन्ग टर्म में ले जाता है जो चीजें आपकी लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट होती है. तो दैट्स वाई रिटेंशन करने से या रिविजन करने से रिटेंशन बढ़ जाता है. सो 7 आवर्स की नींद इज रिक्वायर्ड. सेकेंड चीज है कि मेरा बॉडी मेरे साथ दे, इसके रिक्वायर्ड है इसलिए 1/2 आवर का एटलीस्ट रिगरस एक्सरसाइज सेशन, रिगरस रिक्वायर्ड है क्योंकि दिन भर बैठे रहना है, पढ़ना है, तो एक रिगरस एक्सरसाइज चाहिए. तो 1/2 आवर का इफ पॉसिबल, किसी दिन मेडिटेशन, किसी दिन योगा, किसी दिन एक्सरसाइज, जिम, एवरीथिंग विल डू, वॉक, जॉग, एवरीथिंग विल डू, पर 1/2 आवर का होना चाहिए. वो चीजें हुए. थर्ड चीज है कोई भी विटामिन सी का, जो चीजें हैं हम लोग डेली चीजों में खाएं, मौसमी हो, ऑरेंज हो, या जो गुआ वो अगर जो भी हो, विटामिन सी वाली जो भी चीजें हैं जो रेगुलर वे पे हम लोग खाएं. अगर किसी के यहाँ पॉसिबिलिटी नहीं है, विटामिन सी के टेबलेट्स भी आते हैं तो वो बहुत सस्ते में 1 रुपए के आते हैं, तो उसको मतलब च्यू करके खा सकते हो, तो इम्यूनिटी थोड़ा सा आपकी इम्प्रूव रहेगी. अरे ये, और हाँ, घर का खाना, बाहर के राइस से अच्छा है घर का मैगी है, आई एम सेइंग, ना? बाहर के राइस से बेटर है घर का मैगी, वो ज्यादा बेटर है, आई एम सेइंग. इट डजंट मीन कि एवरीडे मैगी खा रहे हो, वो ज्यादा बेटर है, आई एम सेइंग, है ना? तो ये सब चीजों को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है. ऐसा नहीं कि रिच फूड नहीं खाना, खाओ, संडे को खाओ, पार्टी भी करो, कोई इशू नहीं है. वीक में एक दिन पार्टी के लिए रखो, 7 7 o'clock से पूरा 11 o'clock तक रखो, संडे का इवनिंग आराम से एंजॉय करो, कोई इशू नहीं. पर नेक्स्ट डे मॉर्निंग सही टाइम पे उठना है अगेन, है ना? इट डजेंट मीन कि हैंगओवर हो गया संडे का नाइट का और मंडे में लेट से उठ रहे, तो मंडे का टाइम मेरा वेस्ट नहीं होना चाहिए. संडे को पार्टी करो या सैटरडे को पार्टी करो, जिस दिन पार्टी करना करो, देयर इज नो इशू, है ना? या पार्टी के नाम पे आप लोग फ्रेंड्स के यहाँ जाते हो, घूमने जाते हो, एवरीथिंग विल डू, क्योंकि ये 1.5 ईयर का पार्ट है, 18 मंथ्स का पार्ट है. तो इट डजेंट मीन कि एवरी डे आई कैन रीड एंड 10 आवर्स 12 आवर्स पढ़ सकता हूँ, नो, इट डजेंट हैपन, प्रैक्टिकली इट इज नॉट पॉसिबल. मुझे आपको लंबा दौड़ाना है तो फास्ट नहीं दौड़ा सकता मैं, ठीक है ना? एंड यस, इसके अलावा क्या है कि जैसे मेरा रीडिंग हैबिट है आज 4 आवर्स का, या 5 आवर्स का रीडिंग हैबिट है, या 6 आवर्स का, धीरे धीरे करते करते 10 मिनट्स 10 मिनट्स बढ़ाते जाओ, है ना? थोड़ा सा रीडिंग हैबिट, स्टडी हैबिट, जो वर्किंग है उनके लिए 4 आवर्स निकालना काफी है ना? और डिफिकल्ट होता है पर 4 आवर्स निकलता है, चाहे कितना भी हो. अगर 12 आवर्स का भी ड्यूटी होता है, 12 घंटे का भी ड्यूटी होता है, तो रिमेनिंग 12 आवर्स मेरे पास बचते हैं, जिसमें से 7 आवर्स की नींद होती है, तो 5 आवर्स बचते हैं. डेली खाना पीना जो भी करने के लिए 2 आवर्स लिए, तो 3 to 4 आवर्स फिर भी बचते हैं मेरे पास. तो श्योरली 4 आवर्स, चाहे वर्किंग हो चाहे नॉन वर्किंग हो,
4 आवर्स निकलते हैं, निकालने वाले की इच्छा होती है तभी निकलते हैं, है ना। तो 4 आवर्स तो निकालने ही है मुझे, मैंने बताया टाइम ज्यादा चाहिए मुझे। एंड किसी किसी दिन जिस दिन अच्छा टाइम निकला है उस दिन रगड़ के पढ़ लो, जैसे हम लोग को लगता है ना आज छुट्टी है तो आज थोड़ा आराम करें, नो, दैट डे अच्छे से पढ़ लो ताकि संडे एंजॉय कर सको, वीक डेज में अच्छे से पढ़ाई करो, बिकॉज जब रनिंग मोड या एक्शन मोड पे रहते हो ना उसी दिन अच्छा पढ़ाई हो जाती है, जिस दिन बिजी हो गए उस दिन ज्यादा अच्छे से पढ़ाई होगी rather than जिस दिन फ्री हो गए, what you have experienced, संडे को कोई काम नहीं होता, I'm saying, except सोना और खाने के अलावा। तो संडे को इसलिए हम लोग क्लास करवा देते हैं ताकि आप लोगों का ना ये सोना खाने के अलावा पढ़ना भी हो जाए, क्योंकि घर जाके ना पढ़ोगे ना कुछ पढ़ोगे ऐसा, तो वी नो वेरी वेल। तो क्या है, मंडे टू सैटरडे जो वर्किंग डे है वही पढ़ने का भी दिन है, I'm saying, वही पढ़ने का दिन है, बाकी संडे को लगेगा बहुत सारे काम रहते हैं, पेंडिंग हो जाते हैं, वो सब करने होते हैं। हाँ, अब जैसे फेस्टिवल्स है तो फेस्टिवल्स में क्या है, क्या मुझे पढ़ना चाहिए, नो मत पढ़ो, कोई इशू नहीं है, बट क्या करना है, फेस्टिवल्स आने वाले हैं इसके लिए पहले से मैं ज्यादा पढ़ लू, तो अगर मैं अच्छे से पढ़ाई कर लूँ तो मुझे फेस्टिवल भी मनाने में मजा आएगा, ट्रस्ट में, अच्छे से मैंने पढ़ा है तो रात में सोने में भी मजा आएगा, आई एम सेइंग, इफ यू हैव डन अ हार्ड वर्क देन योर स्लीप विल बी टाइट, इज़न्ट इट। तो उसी में तो मजा है ना, कुछ करके कर कुछ सुस्ताने में मजा है, राधा दिन बिना किए सुस्ताने में क्या मजा है, ठीक है ना। तो दैट्स व्हाई आई एम सेइंग, देखो जब फेस्टिवल्स आते हैं तो फेस्टिवल्स में पढ़ाई नहीं होगी, बट ऑन द डे ऑफ फेस्टिवल्स एटलीस्ट स्विच ऑन द टीवी एंड न्यूज चैनल दिन भर चलने दो, सनसेट टीवी को दिन भर चलने दो, एंड डू योर जॉब, जो भी करना है, ड्रेस देखना है, ये करना है, जो भी करना है आपको, है ना, सब करो, कोई इशू नहीं है, बट एट ऑन दैट डे एटलीस्ट न्यूज पेपर या न्यूज चैनल चलते रहना चाहिए, ठीक है। तो इससे क्या होगा, ये छोटे छोटे एफर्ट्स है ना आपको बाकी लोगों से एज देंगे, प्रेशर नहीं डालना है, लंबा चलना है तो प्रेशर नहीं डालना। तो दैट्स व्हाई अगर आज मेरा 4 घंटे पढ़ने का हैबिट है, इट डजंट मीन मैं 6 घंटा पढ़ लिया, नहीं, मैं जिस दिन धीरे धीरे करके पढ़ाऊंगा, हाँ, बट जिस दिन मेरा मन अच्छा है उस दिन मैं पूरा 8 घंटा 10 घंटा पढ़ लिया, क्योंकि एनीवेज इट हैपेंस कि वन डे इट इज गुड, अनदर डे इज द बैड डे, इट हैपेंस, आज टाइम मिला कल नहीं मिला, कुछ फैमिली प्रॉब्लम्स आ जाते, पर्सनल प्रॉब्लम्स, बहुत कुछ प्रॉब्लम्स हो जाते हैं। तो दैट्स व्हाई जिस दिन पढ़ने का मूड है, नो, देयर इज नो कॉम्प्रोमाइज ऑन दैट डे, उस दिन मुझे कोई भी दोस्त पढ़ाई पार्टी के लिए बुला ले, नो, मेरा पार्टी का टाइम फिक्स है, दैट इज संडे, उसके अलावा कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं चलेगा। सो दैट्स द थिंग विच आई विल हैव टू डू, है ना, हंसते खेलते एंजॉय करना है, यू विल हैव टू एंजॉय द जर्नी ऑफ प्रिपरेशन रादर देन आफ्टर सक्सेस पार्टी, मतलब ब्रेकअप पार्टी ज्यादा करना है रादर देन पैचअप पार्टी, मतलब क्या है, इफ आई एम इन द पोजिशन टू एंजॉय द जर्नी ऑफ द यूपीएससी एग्जामिनेशन, डेफिनेटली दिस टाइम व्हाट विल बी यूटिलाइज्ड टू मी, ये टाइम मेरे यूटिलाइज करा दो, रिजल्ट आए ना आए मेरे ऊपर नहीं है, क्यों बता रहा हूँ, बहुत सारी चीजें हैं जो मैं बताऊंगा जो चीजें फैक्टर डालती हैं। तो इसलिए क्या है, जर्नी ऑफ यूपीएससी शुड बी एंजॉयफुल, एंजॉयफुल, जैसे हम लोग क्या करते हैं, कंप्यूटर सीखते हैं या सोशल मीडिया में जाते हैं तो मजा आता है हम लोग को, सेम चीज हम लोगों को करंट अफेयर्स पढ़ने में मजा आना चाहिए। और कैसे मजा आएगा पता है, आपका कोई भी टॉपिक पूरे वर्ल्ड में जो टॉपिक चल रहा है, जो आज पढ़ने का मन है मैं उसको आज पढ़ूं, रादर देन पूरे स्टार्टिंग से पढ़ूं, बिकॉज वी आर नाउ मेच्योर कि व्हाट आई कैन डू, एनवायरमेंट का कोई टॉपिक आया उसको पढ़ने का मन किया, मैं पढ़ा और पढ़ा उसके आगे एंड पीछे थोड़ा सा और पढ़ लिया, लाइक सपोज कोई नया टाइप का डिजीज आया, चलो कोविड ही आया तो कोविड के बारे में थोड़ा सा वायरस का प्रॉपर्टी जान लिया, वायरस के और कौन कौन से प्रॉपर्टीज होते हैं, डेंगू वायरस से होता है, क्या क्या चीजें वायरस से होती हैं, तो दोज थिंग्स मैंने थोड़ा सा ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग कर लिया, तो मेरा ऑटोमेटिकली साइंस एंड टेक टॉपिक का एक टॉपिक मेरा हो गया, है ना। तो इवन क्या है, हिस्ट्री में भी मैं बता रहा हूँ, हिस्ट्री तो वैसे एक बार सिंपल ग्रेजुअल रीडिंग करना चाहिए, स्टार्टिंग से एंड तक करना चाहिए, देन क्या करो, चूज अ टॉपिक, लाइक आज मुझे सुभाष चंद्र बोस के बारे में पढ़ने का मन है तो मैंने बुक्स उठाया, आज सुभाष चंद्र बोस के बारे में डिटेल पढ़ लिया, इससे मैं जब क्यूरियोसिटी के थ्रू पढ़ूंगा ना तो ट्रस्ट में मुझे याद रहेगा, ज्यादा दिन पूरा सारे नेशनल हीरोज के बारे में पढ़ते गया और उसके बाद एक सुभाष चंद्र बोस कहाँ गए पता नहीं चला, है ना। तो इस तरीके से इस एपिसोडिक पढ़ने से याद रहेगा, व्हाट आई एम सेइंग, क्योंकि यूपीएससी क्वेश्चन मेंस के क्वेश्चन तो एपिसोडिक आएंगे ना, रादर देन कि पूछेगा कि आपके यहाँ से लेके यहाँ तक पहुंचे, नो, एपिसोडिक क्वेश्चंस होंगे, किसी एक पर्टिकुलर पोर्शन पे क्वेश्चंस रहेंगे, तो व्हाई आई शुड नॉट बी प्रिपेयरिंग लाइक दिस, इंटरेस्ट से पढ़ो, आई एम सेइंग इंटरेस्ट से पढ़ो, जो भी करना है इंटरेस्ट से करो, जिस भी के साथ हो इंटरेस्ट के साथ रहो, है ना, फुल एनर्जी के साथ रहो, ठीक है ना। तो यूपीएससी के साथ सौतेला व्यवहार नहीं करना है, अदरवाइज यूपीएससी भी आपके साथ सौतेला व्यवहार करेगा, आई एम सेइंग।
ठीक है ना, इस एग्जामिनेशन के साथ सौतेला मत करो, उसको प्रायोरिटी दो, उसको इम्पोर्टेंस दो, प्यार करो, पूजा करो, जो करना करो, और उसके साथ रहो एवरी डे, ठीक है। तो अब मैं टॉपिक स्टार्ट करने वाला हूँ, एनीथिंग इफ यू वॉन्ट टू आस्क मी प्लीज आस्क मी। अरे थोड़ा इंटरेक्टिव रखो यार, मजा आएगा ना कभी। ओके सो शैल वी स्टार्ट सब्जेक्ट, ज्योग्राफी सब्जेक्ट स्टार्ट करें। हाँ तो ना, हाँ या ना बोल दो। ओके यस गुड। यू विल बी IAS और IPS ऑफिसर, गरजने वाले जो जोश है IPS ऑफिसर का नेम वॉइस, तो वैसे ही पर्सनालिटी धीरे धीरे डेवलप करो, लाइक IPS ऑफिसर एक बार आवाज दे कि 10 लोग आ जाए, ये होना चाहिए ना यार, दैट काइंड ऑफ पर्सनालिटी आई हैव टू डेवलप ना। तो देखो क्या है, रैशनली क्लियर इंस्ट्रक्शंस जब किसी को देते हो तो लोग फॉलो भी करते हैं, क्लियर इंस्ट्रक्शन होना चाहिए, इंस्ट्रक्शन शुड बी क्लियर, गो देयर एंड ब्रिंग दैट पर्सन, क्लियर है ना। तो वैसे ही क्या है, गरजो आराम से बताओ जो बोलना है, ठीक है ना। देखो क्या है, अभी तो ऐसा है कि यू आर नॉट इन द स्टेज की वेदर यू आर राइट और रॉन्ग, यू डोंट नो, बट एटलीस्ट इन फ्रंट ऑफ मी, इन फ्रंट ऑफ अ टीचर यू कैन स्पीक मेनी थिंग्स, सर ये प्रॉब्लम है, ये कुछ भी जो भी है, ठीक है ना। तो चलो मैं आपको कुछ चीजें दिखाता हूँ ना जो आपको हेल्प करेंगी। दिस स्लाइड इज विजिबल, यस यस गुड। तो कैटी परी का है ना रोर सॉन्ग, कभी सुना होगा, रोर। एनीवेज तो ट्रेंड एनालिसिस करते हैं, लेट्स सी कि किस टाइप के क्वेश्चंस कहां से कैसे आ रहे हैं, है ना। तो यू कैन सी करंट अफेयर्स से कैसे क्वेश्चंस है, यू कैन सी अर्लियर करंट अफेयर्स का वेटेज देखो एंड लेटर ऑन करंट अफेयर्स का वेटेज देखो, कैन यू सी दिस। अगर 100 मार्क्स में, सॉरी हाँ 100 क्वेश्चंस में से अगर 20 क्वेश्चंस का एवरेज अकेले करंट अफेयर्स से हो रहा है, इट मींस 1/5 ऑफ वेटेज आई हैव टू गिव टू द करंट अफेयर्स, मेरे को 1/5 टाइम तो करंट अफेयर्स पे देना ही है ना। मतलब क्या है, अगर मेरे पास 5 घंटे का टाइम मिलता है एवरी डे, तो मुझे 1 घंटा एटलीस्ट करंट अफेयर्स को देना है, 1 आवर एटलीस्ट मुझे देना है। तो मैं लॉजिकली बता रहा हूँ, क्लियर कट फैक्चुअल डेटा के बेसिस पे बता रहा हूँ, isn't it? So that's why newspaper is important. That's why newspaper is important. Those who are working, they should finish the newspaper at workplace itself. जो वर्किंग कर रहे हैं या कॉलेज में जाते हैं या स्कूल में जाते हैं, दे शुड फिनिश द न्यूज़पेपर इन देयर प्लेस इटसेल्फ, घर में आके हार्ड बुक से रीडिंग करना खत्म करो। टाइम कितना मिलता है वहां पे आई डोंट नो, पीडीएफ वर्शन द हिंदू का सब्सक्राइब कर लो, ई बुक कर लो, वेबसाइट कर लो, मोबाइल पे ऐप आता है, इन वॉट एवर मैनर दैट डेज newspaper should be completed either in the morning hours at the time of tea time में खत्म हो जाए, या तो ऑफिस में high tea लो, low tea लो, जो लेना उस time पे लो, खत्म करो, but newspaper should be finished there and at your place at the time of taking tea. Second, history का weightage roughly हम लोग बोल सकते हैं 15 marks का weightage हो रहा है ना, 15 marks का। इसका देखोगे कि 12 marks का roughly अपने को average दिख रहा है, 12, 15, 12. Polity का you can see 15 के आसपास average निकल सकता है, economics का you can see more than 15, मतलब 18 के आसपास का average होगा, science and tech का लिख सकते हो कि around 8 to 10 का average होगा, environment का देखोगे कि around 15 का आसपास वेटेज होगा, है ना। I can show you, ये देख रहा है आपको पूरा clearly, मतलब क्या है कि ये सब में से averaging निकालो तो मुझे टाइम दिखता है किसमें कितना टाइम देना, सबसे ज्यादा टाइम किसको देना है, करंट अफेयर्स को, that's for sure. इसके बाद कौन सा टाइम देना है, इकोनॉमिक्स को देना है, इकोनॉमिक्स को देना है,
इकोनॉमिक्स कितना इंपॉर्टेंट है. इवन देखो जब से ये गवर्नमेंट आई ना, ये गवर्नमेंट तो थोड़ा बिजनेस वाली गवर्नमेंट है, तो क्या है इकोनॉमिक्स प्लेस एन इम्पॉर्टेंट रोल बिकॉज मेनी थिंग्स आर हैपनिंग एंड मेनी चेंजेस आर देयर इन द इकोनॉमिक्स. आजकल हो रहे हैं ना, बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं, तो इकोनॉमिक्स पे बहुत टाइम देना है. इट मे हैपन कि इकोनॉमिक्स का पेज का एक लाइन समझ नहीं आता होगा आपको. इट हैपन्स, एक भी लाइन मुझे समझ नहीं आ रहा. तो क्या करूँ तो आज से ही करो. क्या है, एक तो GOIS का UPSC का चैनल, लाइक सब्सक्राइब कमेंट ये सब मत करो, जाके जाना और उसमें इकोनॉमिक्स का लेक्चर स्टार्टिंग्स है उसको देखना चालू कर दो. ये तो कर सकते हो ना, ठीक है. तो GOIS का चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वहां जाके कुछ इकोनॉमिक्स के चैनल लेक्चर्स है, प्लीज देख लो, थोड़ा सा माइंड में चला जाएगा, इकोनॉमिक्स का पेज समझ आने लगेंगे, ठीक है. ओके, ये तो इनिशियल लेवल पे आई एम सेइंग, और फिर क्लासेस होंगे तो अलग से होंगे. साइंस एंड टेक, अच्छा हाँ सॉरी, इकोनॉमिक्स के 18 क्वेश्चंस मेरे इसमें से निकल गया, 20 क्वेश्चंस मेरे से इसमें से निकल गया. अब इसके बाद अगला मुझे वेटेज देना है ना, तो दैट इज एनवायरमेंट. एनवायरमेंट में भी क्वेश्चंस मोस्टली करंट अफेयर्स रहते हैं, डायनेमिक थिंग्स, रादर देन रीडिंग द बुक्स इट कम्स फ्रॉम द डायनेमिक पोर्शन. तो मतलब मेरा 50 मार्क्स तो मेरे इसी में से निकल गया, 50 मार्क्स के क्वेश्चन अकेले मेरे 3 से निकल गए. एंड History of UPSC suggests for the prelims examination more than 60 marks questions, more than 60 questions are there from alone current affairs plus economics plus environment. It means it is alone enough to crack the examination of the prelims examination. Prelims wala akele crack karwa sakta hai. From rest of the subjects, UPSC keeps on playing geography, polity and history ke sath UPSC khelta rata hai. Kisi din geography se question acha kar diya, kabhi polity se, kabhi economics se. These are the pillars of the UPSC examination. That's true, but current affairs, science and tech, environment and economy are dynamic in nature. Dynamic matlab it keeps on changing. इस साल नोबेल प्राइज विनर अलग था, अगले साल नोबेल प्राइज विनर अलग हो गया. पिछले साल LED चलता था, अब OLED चल रहा है, पहले प्लाज्मा चलता था, LCD चलना लगा. It means that the technology keeps on changing. That's why we'll have to keep ourselves updated. ठीक है ना. 2020 का एनालिसिस बहुत ही बकवास था, क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि 2020 का मैंने एनालिसिस किया था और वो क्वेश्चन पेपर बहुत ही बकवास था. तो डोंट टेक 2020 पेपर, न्यूज यूपीएससी पेपर एज अ रेफरेंस. पता नहीं किसने फ्रेम किया था, बहुत बकवास फ्रेम किया था. तो दैट्स व्हाई 21 वाज वेरी गुड क्वेश्चन पेपर, एंड बिफोर 21 ऑल्सो वेरी गुड क्वेश्चन पेपर. फ्रॉम 2016 टू 20 तक, 19 तक आप पूरा रिफर कर सकते क्वेश्चन पेपर. 2016 टू 19 एंड 21 का क्वेश्चन पेपर रेफर करो, इट विल गिव अ फेयर आइडिया कि हाउ टू प्रिपेयर फॉर द यूपीएससी एग्जाम. ठीक, यस प्लीज. यस सर, मेरा क्वेश्चन यही था कि फॉर करंट अफेयर्स, फॉर एग्जांपल अगर मुझे नेक्स्ट साल मेरा टारगेट ईयर है टू गिव द एग्जाम 2023, सो करंट अफेयर्स और 2022 भी इम्पोर्टेंट फॉर मी, और 2023 भी मुझे अपडेट करना चाहिए ऑब्वियसली अगर 2024 भी मैं एग्जाम दूँ, राइट. मतलब करंट अफेयर्स कौन से ईयर का फोकस करना चाहिए, द प्रीवियस ईयर और द ईयर वी आर गिविंग द एग्जाम, दोनों का, या दोनों का ही करना चाहिए? Yes, that's a good question. Many of the students are asking these questions. So, इसमें देखो, definitely the weightage of the current affairs of the current year will be very much required. Like from this June से next year के June तक, है ना, that current affairs plays an important role. Okay. But last 2-3 years के अगर UPSC के current affairs का pattern देखा जाए, तो they are even asking the current important part of the current affairs from 2022. I mean, 2 years back, 2 साल पुराने का भी वो पुराने का भी. Yes. तो it means क्या है, current affairs का detail में जाना है इस साल वाले के, and जो previous year वाले में simply compilation पढ़ना है. अच्छा, okay. तो अगर 23 में examination दे रहा हूँ तो 21 and 22 का compilation या round up होता है ना, वो बस पढ़ना है हमको, उतने से काम हो जाएगा. अच्छा, okay. Yes. Okay, thank you. And यस, जैसे हर एक मंथ में 70 पेजेस से 100 पेजेस का करंट अफेयर्स आता है, विच इज वर्थ ऑफ रीडिंग फॉर यूपीएससी एग्जामिनेशन. हर एक मंथ में इतना आता है, हमारा भी एक मंथली मैगजीन जो निकलता है 70 टू 100 पेजेस का है. तो दैट थिंग विच आर देयर आर वेरी मच इन डिटेल, काफी डिटेल में है.
बट आप 21 and 22 का जो करोगे ना, दैट विल बी ऑफ कंपाइलेशन. हाँ कंपाइलेशन, और वो भी 100 पेजेस का होगा, पर साल भर का होगा वो. हाँ तो इस तरीके से आपको करना है करंट अफेयर्स को. ओके थैंक यू सर. थैंक यू. ओके तो बिफोर गोइंग टू द ज्योग्राफी, सर्टेन क्वेश्चंस व्हिच हैज बीन आस्क्ड इन द ज्योग्राफी आई हैव टू शो यू, सो दैट यू शुड बी हैविंग एन आइडिया कि हाउ टू स्टार्ट ज्योग्राफी, ज्योग्राफी फॉर द वर्ल्ड एंड ज्योग्राफी फॉर इंडिया, हाउ टू रीडिंग, हाउ टू स्टार्ट रीडिंग ज्योग्राफी. तो इसके लिए हम लोगों को थोड़ा सा समझना है कि कैसे मेंस के क्वेश्चंस एंड प्रीलिम्स के क्वेश्चंस आए. तो हियर यू कैन सी सम ऑफ द मेंस के क्वेश्चंस. यू कैन सी हियर द हिमालयस आर हाईली प्रोन टू लैंडस्लाइड्स, हिमालय में बहुत लैंडस्लाइड्स होते हैं, डिस्कस द कॉजेस एंड सुटेबल मेजर्स ऑफ द मिटिगेशन. तो हिमालय में इतने लैंडस्लाइड आ रहे हैं तो उसका कॉज बताओ एंड उसका सुटेबल मेजर मिटिगेशन के लिए बताओ. इन लास्ट मेनी ऑफ द इयर्स यू माइट हैव सीन कि बिकॉज ऑफ द लैंडस्लाइड्स डिवास्टेशन बहुत ज्यादा हो जाता है हिली एरियाज पे. उत्तराखंड यू माइट हैव नोन, उत्तराखंड, हिमाचल, जम्मू कश्मीर एंड दिस पूरा पूरा बेल्ट जो है आसाम एंड लास्ट अरुणाचल तक, तो ये पूरे बेल्ट पे काफी लैंडस्लाइड्स हो रहे हैं. पर्टिकुलरली दोज एरियाज जहाँ पे टूरिस्ट का प्रेशर ज्यादा है वहां पे लैंडस्लाइड्स भी ज्यादा हो रहे हैं. तो व्हाट आर द सुटेबल मेजर्स एंड कॉजेस इट इज आस्किंग. तो अगेन सम ऑफ द पार्ट्स ऑफ दिस क्वेश्चंस आर फ्रॉम स्टैटिक एंड सम ऑफ द पार्ट्स आर फ्रॉम डायनेमिक. स्टैटिक डायनेमिक बोलने का मतलब क्या है, कुछ इसके थ्योरी से निकलेंगे और कुछ इसके करंट अफेयर्स पार्ट से निकलेंगे, क्योंकि इसमें श्योरली क्लाइमेट चेंज ऑफ क्लाइमेट विल प्ले द रोल. और जब क्लाइमेट इटसेल्फ इज द डायनेमिक देन इट शुड प्ले द रोल, है ना. जैसे रिसेंटली अभी देख रहे हो कि साइक्लोन्स बहुत ज्यादा आते हैं, पहले इतने साइक्लोन्स नहीं आते थे. तो इट मीन्स सर्टेन थिंग्स विच हैज बीन चेंज्ड आर प्लेइंग द रोल एंड सर्टेन स्टैटिक पार्ट आर प्लेइंग द रोल. किसी जगह पे अर्थक्वेक आता है तो वो स्टैटिक पार्ट है, पर किसी जगह पे अर्थक्वेक के कारण से लैंडस्लाइड्स ज्यादा हो रहे हैं तो वो डायनेमिक पार्ट है. अच्छे से समझना, है ना. पहले अर्थक्वेक आता था लैंडस्लाइड्स होते थे, दैट्स ओके. नाउअडेज अर्थक्वेक आता पर लैंडस्लाइड ज्यादा होते हैं, दैट इज नॉट ओके. पहले साइक्लोन्स आता था, दैट इज ओके. But now this intensity and the frequency of the cyclone has been increased, that is dynamic part. So at least I should be knowing the how cyclones are being generated. Just if I can be very much confident that in the month of June and October, every year there will be a cyclone in the Bay of Bengal and Arabian Sea. Cyclones surely होंगे और होता भी है, अभी recently भी आया था. तो हर साल जब June and October में cyclones होते, that is true. But if I'll say कि the kind of cyclones which was अम्फन जैसा cyclone था जिसमें speed इतना ज्यादा थी, वैसे cyclones बढ़ गए हैं, frequency बढ़ गया है, number of the cyclones also has increased. And earlier the cyclones used to originate on Bay of Bengal only, Arabian Sea के cyclones बहुत ही low intensity के होते थे. Nowadays even the cyclones of Arabian Sea are also of high intensity, वो भी high intensity के हो चुके हैं. तो इसका reason, तो इसके लिए दोनों part जानना चाह रही है. तो दैट्स वाई ज्योग्राफी से क्वेश्चंस कम क्यों आ रहे हैं पता है, क्योंकि इसका कुछ पोर्शन करंट अफेयर्स खा जा रहा है ना. फ्लड तो पहले भी आते थे, अभी भी आते हैं, बट यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट क्या है, जो आजकल फ्लड्स आते हैं उसमें क्या प्रॉपर्टी है ना. लाइक नाउअडेज यू नो कि तमिलनाडु ये आंध्र प्रदेश, केरला, रिसेंटली देयर वॉज हैवी रेनफॉल, है ना. 2-3 डेज बैक काफी ज्यादा रेनफॉल था. तो एट दिस सीजन रेनफॉल हो रहा है, तो ये नॉर्थ ईस्ट मानसून से हो रहा है. तो रेनफॉल इस समय होता ही है, इट इज नॉट यूजुअल, इट इज नॉट अनयूजुअल. जब हम लोग न्यूज़पेपर पढ़ेंगे ना तो हम लोग को यही समझ नहीं आता कौन सा यूजुअल है कौन सा अनयूजुअल है. हम लोग को हर बार लगता है कि अनयूजुअल है, जस्ट बिकॉज यू नो, यू डोंट नो, दैट्स व्हाई यू फील दैट इट इज अनयूजुअल. नॉर्मली इट इज यूजुअल, है ना. तो हम लोग को अनयूजुअल निकालने के लिए हम लोगों को करंट अफेयर्स के टच में होना पड़ता है. इसलिए एक टीचर अनयूजुअल फिनोमेना को बता पाता है क्योंकि यूपीएससी भी उसी चीज को पूछेगा जो अनयूजुअल है ना. तो लैंडस्लाइड्स जो हो रहे थे वो तो यूजुअल थे, बट ज्यादा फ्रीक्वेंसी बढ़ गई, दैट इज अनयूजुअल. एक्सप्लेन द फॉर्मेशन ऑफ थाउजेंड्स ऑफ आइलैंड्स इन द इंडोनेशिया एंड फिलीपींस आर्किपेलागो. आप देखोगे इंडोनेशिया का मैप देखोगे तो मैप कुछ नहीं है, वो कचरा ही दिख रहा है, इतना सारा आइलैंड्स दिखेंगे. इन द सेम वे फिलीपींस को जाओगे तो इतना सारा कचरा दिखेंगे, इतने ये आइलैंड वो आइलैंड, इतना सारा आइलैंड्स में पूरा कंट्री है. तो इनका फॉर्मेशन का रीजन क्या है, इट हैज आस्क्ड यू, इट इज स्टैटिक पार्ट. तो ये ऐसा क्वेश्चन देख के यूपीएससी स्टूडेंट टेंशन में आ जाते हैं, सर क्या सारे कंट्री का फॉर्मेशन का रीजन समझना है,
नहीं भाई, नहीं समझना है आपको, अप्लाई करना है नॉलेज को. इफ यू नो हाउ लक्षद्वीप एंड अंडमान हैज बीन ओरिजिनेटेड, यू विल बी एबल टू गेस लॉजिकली कि इंडोनेशिया कैसे बना होगा एंड फिलीपींस कैसे बना होगा. ठीक है ना, ये एक्चुअली पार्ट है स्टैटिक का ही. आपको अप्लाई करना है नॉलेज को. नॉलेज के मल्टीपल लेवल्स होते हैं. वन इज आई हैव द नॉलेज ऑफ दिस थिंग, सेकंड आई हैव द कॉम्प्रिहेंशन ऑफ दिस थिंग, आई कैन एनालाइज दिस थिंग, आई कैन अप्लाई दिस थिंग. फोर लेवल्स हो गए ना, नॉलेज, कॉम्प्रिहेंशन, एनालाइज, एप्लीकेशन. यू विल हैव टू अप्लाई द नॉलेज व्हिच यू हैव अब्सॉर्ब. ठीक है ना. अच्छा, वाई आर द वर्ल्ड्स फोल्ड माउंटेन सिस्टम लोकेटेड अलॉन्ग द मार्जिन ऑफ द कॉन्टिनेंट. जितने फोल्ड माउंटेन है कॉन्टिनेंट के मार्जिन में है, बॉर्डर एरिया पे है, क्यों वहां पे माउंटेन ज्यादा है? अब जैसे एंडीज माउंटेन देखो, एटलस माउंटेन देखो, रॉकीज माउंटेन देखो, एप्लेशियन माउंटेन देखो, ये सारे माउंटेन्स जो हैं किसी कॉन्टिनेंट के मार्जिन में है. तो इसका क्या रीजन है? इट इज नॉर्मल फिनोमिना, ऑब्जर्वेबल फिनोमिना. तो अगेन इसका कंसेप्ट जो निकलेगा वो स्टैटिक पार्ट से निकलेगा. जितना स्टैटिक पार्ट कॉन्टिनेंट होगा, इकोनॉमिक्स एंड ज्योग्राफी ऐसा होता है कि कंसेप्ट क्लियर कर लो, सारा चीजें निकलते जाएंगे. फ्यूचर की जो भी चीजें, इवन फ्यूचर में जो अर्थक्वेक आने वाला है, दैट आई विल बी इन द पोजीशन कि आई विल बी एबल टू एक्सप्लेन कि यहाँ पे क्यों आया हुआ. ट्रस्ट मी, इवन साइक्लोन्स भी मैं बता सकता हूँ यहाँ पे क्यों आएगा. ठीक है ना. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द थ्योरी ऑफ कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट? स्टैटिक पार्ट ऐसे पूछ दिया तो आपके लिए जैकपॉट बिल्कुल नहीं है. आई एम सेइंग बिकॉज क्या है, यू डोंट, यू शुड नॉट बी हैविंग द एक्सपर्टाइज ऑन द स्टैटिक पार्ट. स्टैटिक पार्ट तो हर कोई पढ़ने वाला है. I will have to get an edge on the examination. अगर सिलेबस से क्वेश्चन आने लगे तो मेरा उसमें स्किल क्या है और मैं बाकी लोग से कैसे हट ये हूँ. ईजी क्वेश्चन आई शुड नॉट बी एक्सपेक्टिंग इफ आई एम सीरियस एस्पिरेंट. क्योंकि जो जो नॉर्मल जी के पढ़ते हैं उनको उनके लेवल पे सॉल्व नहीं होने चाहिए चीजें. जो यूपीएससी पढ़ते हैं, जो हाई लेवल के स्टेट पीएससी के एग्जामिनेशन देते हैं, उन्हीं से सॉल्व होनी चाहिए क्वेश्चंस. इसलिए इजी क्वेश्चन यू शुड नॉट बी एक्सपेक्टिंग. टफ क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर, अब कॉम्पिटिशन हटेगा. इफ यू आर अ गुड स्विमर, टेक योर एनिमी टू द डीप डाइव. वहां ले जाओ जहां पे वो ब्रीदिंग नहीं कर पाएगा, बट यू विल बी एबल टू होल्ड द ब्रीदिंग बिकॉज यू आर ट्रेन. ठीक है ना. तो इसलिए यू शुड बी एक्सपेक्टिंग टफ क्वेश्चन. आई एम सेइंग इसका मैं रिपरकशंस कैसे हुए थे पास्ट में बताता हूँ आपको. 2014 में व्हाट हैड हैपन कि ये जो सीसेट का पेपर है ना, उसको कंपलसरी बना दिया. सीसेट के पेपर को कंपलसरी बना दिया, उसके भी मार्क्स इंक्लूड होते थे प्रीलिम्स में. सोचो अब सीसेट के में एक महारत किसका है? कैट का, जो एग्जामिनेशन देते हैं. दोज पीपल हु आर टारगेटिंग फॉर कैट एग्जामिनेशन, दे वेयर वेरी मच वी कैन से कॉन्फिडेंट ऑन द सीसेट पेपर. सीसेट पेपर में सिर्फ मैथ्स एंड एप्टीट्यूड इंग्लिश का ही था, तो उसमें हम लोग 150 मार्क्स स्कोर कर लिए और जीएस में 20-30 मार्क्स उसके बेसिस पे क्रैक कर लिए प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन, जो कैट का एक्सपर्ट थे. तो क्या हुआ कि जो यूपीएससी का जो वेटेज था वो था जीएस पेपर का. जो यूपीएससी के एस्पिरेंट जो प्रीवियस ईयर के थे, जो लोग भी थे, वो लोग जीएस में स्ट्रॉन्ग थे, सीसेट में उतना स्ट्रॉन्ग नहीं थे. बट पूरे प्रीलिम्स वाले लोग कौन क्लियर कर लिए? वो सारे कैट वाले क्लियर कर लिए एग्जामिनेशन. सो दैट्स व्हाई क्वेश्चन इस लेवल के टफ होने चाहिए कि जो जनरल लोग हैं ना, जो लेस प्रिपरेशन से, लेस सीरियस एस्पिरेंट है ना, दे शुड नॉट बी एबल टू क्लियर द एग्जामिनेशन. उनसे तो हटना ही है, क्योंकि ये लोग ना, जैसे ये लोग ना जिम्बाब्वे, नीदरलैंड, बांग्लादेश जैसे होते हैं. मतलब क्या है कि अपना तो फाइनल पे जाएंगे नहीं, हमारा भी फाइनल का स्पॉट खा लेते हैं. मतलब ये समझ गया ना, मेंस एग्जामिनेशन में तो उनका निकल ही जाएगा, बट आपका भी स्लॉट खा लिए लोग प्रीलिम्स का. ठीक है ना. तो दैट्स लाइक दिस, नथिंग अबाउट अनदर कंट्री. बस मैं बताना चाह रहा हूँ कि फ्रॉम द कॉम्पिटेंस पॉइंट ऑफ व्यू, कॉम्पिटेंस जो बताना. ठीक है ना. ओके, देर इज नो फॉर्मेशन ऑफ डेल्टा बाय द रिवर्स ऑफ द वेस्टर्न घाट. वेस्टर्न घाट में जितनी रिवर है, पश्चिमी घाट बोलते हैं, जो कर्नाटका, गोवा, चेन्नई एक्सप्रेस में जो दिखाया है ना, उस साइड में जितनी रिवर्स हैं, कोंकण एक्सप्रेस वे में जो भी चलती हैं, कोंकण एक्सप्रेस लाइन पे जितनी भी ट्रेन चलती है, बहुत ब्यूटीफुल सीनारी होता है. तो वो जो मुंबई टू गोवा वाला जो रूट है, जो बहुत ब्यूटीफुल होता है ना, वो जो जो माउंटेन है उसको बोलते हैं वेस्टर्न घाट.
वेस्टर्न घाट से बहुत सारे रिवर निकलती है, लाइक जुआरी, मांडवी रिवर और भरतपुजा और ऐसी बहुत सारी रिवर्स निकलती है जो उस साइड निकलती है। तो वो बोल रहे हैं कि डेल्टा क्यों नहीं बनाती है, जो वेस्ट साइड में जाती हैं वो सब रिवर डेल्टा क्यों नहीं बनाते, ये क्वेश्चन है इसका। तो देखेंगे क्योंकि डेल्टा फॉर्मेशन का रीजन नहीं समझे हो, ठीक है ना। तो यू कैन सी द काइंड ऑफ क्वेश्चन विच हैड बीन आस्क्ड, एक जनरल आइडिया तो आपको हो गया होगा। ये आर्किपेलागो जो हम लोग बता रहे थे ना, इतने सारे आइलैंड्स होते हैं इसको आर्किपेलागो बोलते हैं। जैसे हमारे ये लक्षद्वीप में देखोगे इस तरीके के आइलैंड्स हैं, इधर पे अंडमान में देखोगे किस टाइप के आइलैंड्स हैं, बहुत सारे आइलैंड्स हैं। ये आइलैंड्स बनते कैसे हैं, इवन एक नया आइलैंड भी बना था, न्यू मूर आइलैंड। नया आइलैंड बनने का मतलब क्या है, जब भी साइक्लोन्स आते हैं या कभी अर्थक्वेक आता है, सुनामी आता है, तो व्हाट हैपेंस, सैंड का डिपोजिशन एक जगह से लेके दूसरी जगह पे हो जाता है। साइक्लोन्स इतना तेजी से घूमते हैं कि पूरा सैंड को भी ले जाके कहीं पर डिपॉजिट कर दिया, तो कहीं जगह पे इरोड करके कहीं पे ले गया, ये तो कोई नया आइलैंड इरप्ट हो गया। इन दिस मैनर एक साइक्लोन आया, उसके बाद न्यू मूर आइलैंड आ गया इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर में, तो डिस्प्यूट का सेंटर बन गया, है ना। सो इन दिस मैनर आइलैंड्स कीप्स ऑन फॉर्मिंग एंड डिफॉर्मिंग, इट हैपेंस। इट आइलैंड्स आर सिंपली द फिनोमेना ऑफ द लेवल ऑफ द सी, सी में वाटर का लेवल को ही के ऊपर ही आइलैंड्स का एग्जिस्टेंस मैटर करता है। अब मालदीव्स देखो कि अगर 4 सेंटीमीटर हमारा उस सी का लेवल बढ़ गया तो मालदीव्स खत्म, है ना। तो जीएस पेपर 1 का सिलेबस, लेट्स सी ज्योग्राफी का मींस का सिलेबस देखते हैं, समझते हैं, तब हम लोग उस पे आएंगे, है ना। होल इज ग्रेटर देन सम ऑफ इट्स पार्ट्स, होल इज ग्रेटर देन Sum of its parts. What does it mean? Whole is greater than sum of its part. What does it mean? क्या मीनिंग है इसका? It simply means, देखो whole is greater than sum of its parts, मतलब क्या होता है कि suppose एक iron का rod है, उसकी जो strength है, और मैंने बहुत सारे blocks, iron के blocks को जोड़ जोड़ के एक iron का rod बनाया, अब दोनों में से किसकी strength ज्यादा होगी? भले दोनों same height का है, same material used हुआ है, पर किसकी strength ज्यादा होगी, जो एक single rod है rather than जिसमें joints है। वैसे क्या है, मैंने SSS डॉट का एक फिगर बनाया, मैं अंदर जाके देखा मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, जब जूम आउट किया बाहर से देखा तो ए दिख रहा है मुझे, मैंने देखा या मैंने सुना कि मेरी वाइफ जो है उसने मेरे को कहीं पे गाली दिया, ए कुछ नहीं आता इनको ऐसा करके, है ना। मैं वो सिर्फ उतना ही पार्ट सुन के मैं गुस्सा आ गया, कैसे उसके सामने कुछ बोल रहे थे कुछ नहीं आता कर। जब मैंने पूरा कंटेक्स्ट सुना वो क्या बोल रही थी, तो मैंने मुझे समझ आया कि इनकी तबीयत खराब है, ये क्या है कि अपना केयर नहीं कर पाते इसलिए इनको कुछ नहीं आता करके ऐसा बोली। तो वो तो मेरे अच्छे के लिए बोली, पर मैंने क्या सुना, इनको कुछ नहीं आता, हाँ। तो क्या हो रहा है कि कंटेक्स्ट जब नहीं जानते हो, टेक्स्ट का मैटर ही नहीं करता। मैंने सिर्फ यही सुना कि इनको कुछ नहीं आता, तो ये टेक्स्ट वाला जो मैटर है ये कंटेक्स्ट से बहुत ऊपर है ना, बहुत नीचे है। एंड ऑल द टाइम इन होल ऑफ द रिलेशनशिप इन सराउंडिंग यू, हम लोग झगड़ा सिर्फ इसलिए होता है कि विदाउट अंडरस्टैंडिंग द कंटेक्स्ट ओनली टेक्स्ट पे बात करते हैं, और टेक्स्ट मतलब वो जो स्पीच कर रहा है, ना कि नॉर्मल वर्बल कम्युनिकेशन, ना तो बॉडी लैंग्वेज, ना तो इमोशन, ना तो एक्सप्रेशन, वो सब चीजें हमारे लिए इग्नोर होती है। ओनली टेक्स्ट, वो जो चीज बोला, कैसा बोला, कैसे बोला तुमने,
তুমি এইরকম কথা বলছো আমার সাথে, এই ভাষা ইউজ করছো? হ্যাঁ, তো ইয়ে যে ভাষা হ্যাঁ ইয়ে হ্যাঁ ও তো এক টেক্সট হ্যাঁ, বাট আন্ডারস্ট্যান্ড দ্য ফ্রাস্ট্রেশন, লেভেল অফ ফ্রাস্ট্রেশন দ্যাট পার্সন মাইট বি হ্যাভিং, অর দ্য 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 সিচুয়েশন অন হুইচ হি ইজ ফেসিং, কেসে ও ফেস করকে ইয়ে চিজে বোলা হ্যায়। তো হম লোগো কন্টেক্সট অগর সমঝ যাও না, তো রিয়েলি বতাও না, টেক্সট ম্যাটার হি নি করেগা। ইভেন ইফ ও হার্টিং হো, ও টেক্সট হার্টিং ভি হো, ও হার্ট নি করেগা, কিউকি উসকা সিচুয়েশন সমঝতে হো আপ। কোই ডিপ্রেশন মে হোতা হ্যায় তো কিসি কে সাথ কুছ ভি বোল কে চলা জাতা, ডিপ্রেশন মে হ্যায় বেচারা। কোই পার্সন গরমি কে দিন মে সোয়েটার পহন কে নিকলা তো আপকো লাগা কি ইয়ার কেসে বেকুফ হ্যায় সোয়েটার পহন কে নিকলা, বাট উসকো হো সকতা হ্যায় ফিভার হো, ডেঙ্গি হো, ক্যান্সার সে হো গয়া জিসকে কারণ সে ইয়ে হো, বহুত কুছ হো সকতা হ্যায়। উই ডোন্ট নো দ্য টেক্সট, উই ডোন্ট নো দ্য কনটেক্সট। पता है पूरे लाइफ में आपके झगड़ा ना सिर्फ कॉन्टेक्स्ट के कारण, टेक्स्ट के कारण से होता है, कॉन्टेक्स्ट के कारण से नहीं, है ना, और यही प्रॉब्लम होता है। तो दैट्स व्हाई यूपीएससी में भी ना मैं आपको कॉन्टेक्स्ट दिखा रहा हूँ। कॉन्टेक्स्ट क्या है? यूपीएससी का मेंस का सिलेबस यू शुड बी नोइंग। मैंने आपको प्रीलिम्स का सिलेबस दिखाया, मेंस का सिलेबस आई शुड बी शोइंग। क्वेश्चन पेपर दिखा दिए, दो चार क्वेश्चन मैंने दिखाया, एंड नाउ आई एम शोइंग यू सर्टेन सिलेबस टॉपिक्स ऑफ द सिलेबस ऑफ द मेंस ज्योग्राफी जीएस पेपर वन। अच्छा, ये समझाना है कि ज्योग्राफी हमारा जीएस पेपर वन का पार्ट है। उस जीएस पेपर वन में हिस्ट्री भी आता है, इंडियन सोसाइटी भी आता है, तो ज्योग्राफी सिंपली जीएस पेपर वन का एक पार्ट है जो 250 मार्क्स का होता है मेंस का। ठीक, तो फैक्टर्स अफेक्टिंग इंडस्ट्रियल लोकेशन, व्हाट आर द फैक्टर्स विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर लोकेशन ऑफ एन इंडस्ट्री, लाइक जिंदल अगर कहीं पे प्लांट लगा है, टाटा स्टील ने प्लांट लगाया है, सेल ने लगाया है, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड, इसको जो प्लांट है बर्नपुर में, है ना, यू माइट बी नोइंग, दुर्गापुर में स्टील प्लांट है ना, यहाँ पे राउरकेला में स्टील प्लांट है ना, तो यू नो कि बोकारो में, तो ये जो स्टील प्लांट्स हैं उस लोकेशन पे रहने का क्या रीजन है, वॉट आर द फैक्टर विच आर हेल्पिंग टू स्टेब्लिश सर्टन इंडस्ट्रीज एट पर्टिकुलर लोकेशन। जैसे हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड घाटशिला में है, क्या रीजन है कि वहाँ पे है, है ना, तो इसका रीजन कुछ ना कुछ ऐसा है कि जो उस लोकेशन पे वहाँ का एडवांटेज है। पतंजलि का जो आयुर्वेद वाला जी, आप जितने भी आयुर्वेद के जो फैक्ट्रीज हैं वो सारे हिमाचल में ही रहते हैं, यू माइट हैव ऑब्जर्व फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, आप देखोगे कि पूरा उत्तराखंड में बैठा हो रहा था। तो ये सब जो चीजें हैं ये उस लोकेशन पे क्यों हैं, क्योंकि वहां पे कुछ फैक्टर्स हैं विच आर रिस्पॉन्सिबल, है ना, एंड फैक्टर ऑल्सो डिपेंड्स अपॉन प्राइमरी है कि फैक्टर है कि सेकेंडरी फैक्टर्स है कि टर्शरी है, क्योंकि इंडस्ट्रीज कौन सी हैं, जैसे प्राइमरी सेक्टर ऑफ इकोनॉमी में जाएगा तो एग्रीकल्चर हो गया, माइनिंग हो गया, तो ये प्राइमरी सेक्टर है, दैट आर मेनली डिपेंडेंट अपॉन द लैंड विच है देयर, है ना, जो लैंड है गंगा का लैंड है तो वहाँ पे प्राइमरी जो लैंड है वो फर्टाइल है, तो वो उस जगह पे एग्रीकल्चर अच्छा होने का रीजन क्या है, उस जगह पे एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर पाटलिपुत्र या पटना या बोलना चाहिए कि जितने महाजनपद था उसका हेड था सेंटर उस एरिया पे होने का क्या रीजन है मगध वगैरह का, क्योंकि वो बहुत फर्टाइल लैंड था। ठीक है ना, सेकेंडरी सेक्टर जो होते हैं मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर होते हैं जो झारखंड में इतने सारे हैं क्योंकि वहाँ पे रॉ मटेरियल्स है। टर्शियरी सेक्टर जो कि आपका मीन्स कमर्शियल सिटीज में होंगे क्योंकि वहाँ पे उस टाइप की सर्विसेज बहुत ज्यादा होती है, मेट्रो सिटीज में देखो दिल्ली मुंबई कोलकाता बेंगलोर, तो ये पूरे वर्ल्ड में किसी एरिया पे इकोनॉमी का एक पर्टिकुलर सेक्टर का डेवलप होने का क्या रीजन है, उसके पीछे ज्योग्राफी आती है। इवन मेनी ऑफ द हिस्ट्री जो होते हैं पास्ट में, फॉर दोज हिस्ट्री देयर वाज समवेयर द रीजन वाज द ज्योग्राफी, मिले है ना, ज्योग्राफी के कारण से कुछ बहुत जगह हिस्ट्री हुआ है। इवन इवोल्यूशन भी या एंथ्रोपोलॉजी भी कहीं ना कहीं ज्योग्राफी से लिंक है, कहीं ना कहीं क्या मैं दिखा दूंगा कैसे लिंक है। तो दैट्स व्हाई ज्योग्राफी क्रिएट्स अ बैरियर एंड चैलेंजेस फॉर यू एंड अकॉर्डिंगली यू डेवलप एंड यू डेवलप योर लाइफ एंड लाइवलीहुड, इजंट इट, द थिंग्स व्हिच आर अवेलेबल टू यू दोस थिंग्स पे ही आप डिपेंडेंसी बना सकते हो। तो इससे रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चंस आए थे, जैसे जो मेंस का सिलेबस मैंने दिखाया उससे रिलेटेड क्वेश्चंस की किसी एरिया पे इंडस्ट्रीज लगाने का क्या ये है, इस सिलेबस के बेसिस पे क्वेश्चन कैसे हैं। ब्रिटिशर्स प्लांटर हैड डेवलप्ड टी गार्डन ऑल अलोंग द शिवालिक्स, वो शिवालिक जो हिल है मतलब हिमालय का सबसे नीचे वाला हिल, छोटा हिल, उस पूरे जगह पे पे उन्होंने ट्राई किया ब्रिटिशर्स ने कि टी लगाए, बट क्या है सबसे ज्यादा सक्सेस उनको दार्जिलिंग और आसाम एरिया पे ही मिला, क्या रीजन है, वो बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि दे ट्राई टू have the plantation of tea
ऑल ओवर फ्रॉम उत्तराखंड टू आसाम, वहां पे शिवालिक पे कोशिश की, बट दे वेर सक्सेसफुल इन दार्जिलिंग एंड आसाम ओनली. व्हाट वाज द रीजन? तो उसका रीजन निकालोगे तो निकलेगा, मतलब फैक्टर रिस्पॉन्सिबल क्या था वो निकालोगे. जैसे बताया कि कॉफी जो है हमारे इंडिया में वेस्टर्न एंड ईस्टर्न कोस्ट पे ज्यादा दिखता है, कोस्ट मतलब उसके हिली एरिया के पास ज्यादा दिखता है. एंड टी जो होता है हमारे ये नॉर्थ ईस्ट वाले पोर्शन पे, मतलब कोलकाता बॉर्डर पे या आसाम वाले एरिया पे, इस जगह पे टीज का ज्यादा होता है. तो दोनों में क्या ऐसा रीजन है कि दोनों जो टी है वो अलग जगह पे होता है, कॉफी अलग जगह पे होता है, दोनों हिल एरिया पे होता है, पर दोनों में क्या डिफरेंसेस आते हैं? तो दोज आर द फैक्टर्स विच आर रिस्पॉन्सिबल. लाइक बंगाल में जो पॉपुलेशन है, बंगाल उड़ीसा बिहार है ना, मोस्टली राइस वाले पॉपुलेशन है, उसमें भी बिहार का वेस्टर्न, बिहार जाओगे, यूपी जाओगे एंड दिल्ली हरियाणा पंजाब जाओगे, तो देयर यू विल सी कि रोटी जो है वो स्टेबल फूड, मतलब गेहूं व्हीट जो है स्टेबल फूड है. वेल इस साइड पे ईस्टर्न साइड पे राइस इज द स्टेबल फूड. नॉट ओनली ईस्टर्न साइड, साउथ में भी जाओगे, केरला, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, ये सब जगह पे भी राइस इज स्टेबल फूड. वेस्टर्न पार्ट में जाओगे, राजस्थान, गुजरात और राजस्थान गुजरात, ये दो जगह पे आप यू विल सी कि मिल्क जो होता है, मिल्क मेड या मिल्क जैसे दूध, दही, खीर, ये सब चीजों पे बहुत ज्यादा वेटेज होता है, मतलब क्या है, एनिमल प्रोड्यूस पे ज्यादा फोकस होता है. तो ये हर जगह पे अलग अलग चीजें हैं, क्योंकि डिपेंडिंग अपॉन द थिंग्स एंड द रिसोर्सेज विच आर अवेलेबल एट दैट लोकेशन, उसके हिसाब से चीजें थी. वैसे क्या है, ग्रीन रिवॉल्यूशन वॉज सक्सेसफुल ऑन द वेस्टर्न पार्ट ऑफ, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया, लाइक पंजाब हरियाणा पे बहुत सक्सेसफुल हुआ, बट इट वॉज नॉट वेरी मच सक्सेसफुल ऑन द ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया. तो ये सब चीजें जो क्वेश्चन हैं, दैट इज मेनली बिकॉज डिपेंडेंट अपॉन द फैक्टर्स विच आर रिस्पॉन्सिबल, है ना. और फैक्टर कौन प्रोवाइड करता है, या तो फिजिकल ज्योग्राफी में क्लाइमेट प्रोवाइड करेगा, या तो जियोलॉजी प्रोवाइड करेगा, सॉइल प्रोवाइड करेगा, isn't it? ये है. फिर कुछ और सिलेबस है अर्बनाइजेशन पे, हम उस सिलेबस पे डिस्कस कर रहे हैं, फिर इसका बहुत डिटेल में अच्छे समझेंगे ज्योग्राफी को. अर्बनाइजेशन ऐसा एक फिनोमिना है जो ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है. अगर ऑटोमेटिकली बढ़ गया अर्बन एरिया तो उसको अर्बन स्प्रॉल बोलते हैं, अन इररेगुलर ग्रोथ. पर इंटेंशनली किसी का ग्रोथ कराया जाए, जैसे सॉल्ट लेक देखा जाए, कल्याणी हो गया, इंटेंशनली इट हैज बीन डेवलप्ड. इवन चंडीगढ़ देखोगे, इट वॉज इंटेंशनली डेवलप्ड एंड प्लान्ड. तो वैसे जगह पे जब बनता है नया सिटी, तो वो प्लान्ड अर्बनाइजेशन होता है, उसमें सारे इम्यूनिटीज, पॉल्यूशन, पॉपुलेशन, एवरीथिंग इज बीन टेकन केयर, ड्रेनेज, वेस्ट मैनेजमेंट, एवरीथिंग इज बीन टेकन केयर. बट जो जैसे हर एक जगह पे ओल्ड सिटी होती है ना, कोलकाता का भी एक ओल्ड एरिया है, दिल्ली का भी ओल्ड दिल्ली, भोपाल का भी ओल्ड भोपाल, सबका जो ओल्ड वाला है वो नॉर्मली कंजेस्टेड होता है, वहाँ पे बहुत बोलना चाहिए कि लाइफ के एम्यूनिटीज एंड क्लीन एयर, ये सब चीजें कुछ नहीं होती है. तो अर्बनाइजेशन इटसेल्फ एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है. जैसे मुंबई का देखोगे, मुंबई में स्लम एक इतना बड़ा डेवलप हो गया कि वो खुद में एक बड़ा चैलेंज है कि उस जगह पे हाइजीन मेंटेन करवाना, उस जगह पे चीजों को स्प्रेड होने से रोकना बहुत डिफिकल्ट है. तो अर्बनाइजेशन एक प्रॉब्लम है जिसका ओरिजिन होता है सेटलमेंट से. सेटलमेंट जो होता है इनिशियल लेवल पे रिसोर्स के पास होता है, लेटर ऑन हम लोग उसको नेचर के पास लेके जाते हैं, है ना. जैसे प्लांट सेटलमेंट होता है, तो व्हाट यू डू कि एक ऐसा एरिया जहाँ पे ग्रीनरीज हो, जहाँ पे रहने के लिए अच्छे से एमिनिटीज हो, गार्डन्स वगैरह हो, वो एक डोमेस्टिक एरिया होता है. और इंडस्ट्रियल एरिया जहाँ रोड के सामने आप चाहते हो शॉप, वहाँ पे चाहते हो, वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी, रोड, इंफ्रास्ट्रक्चर का कोशिश करते हो, तो सो देयर आर डिफरेंस. लेकिन अभी भी ओल्ड लोग जो बोलते हैं, उन लोग बोलते हैं कि रोड के सामने घर होना चाहिए. अरे भाई, रोड के सामने घर होते हो तो कितना नॉइस आता है, जस्ट बिकॉज अर्लियर द ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी वॉज नॉट वेरी वेल डेवलप्ड. सो दैट्स वाई वॉट वी डू कि हम लोग चाहते थे कि रोड के सामने ही घर हो. पर नाउ इट इज द पीपल हु वॉन्ट टू लिव इन पीस, दे डोंट वॉन्ट टू बी नियर टू द रोड्स, क्योंकि उसमें डस्ट आते हैं, पोल्यूशन आता है, नॉइस आता है. और साइंस सजेस्ट है, द सर्वे सजेस्ट कि नाइट में अगर हॉर्न वगैरह आता है तो वो आपका नाइट का जो स्लीप को खराब कर देता है, लेवल ऑफ बैड कोलेस्ट्रॉल इंक्रीजेस एंड हाइपरटेंशन और जो डायबिटिक के जो केसेस हैं वो बढ़ जाते हैं, और कोरोनरी हार्ट केसेस के होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, जस्ट बिकॉज एक्सेसिव नॉइस विच आर देयर इन सराउंडिंग यू. स्लीप अच्छे से नहीं हो पाता, डीप स्लीप साइकिल पे जी जा पाते. तो वॉट डज इट मीन कि वेर एवर यू आर लिविंग इट शुड बी वेरी मच पीसफुल, है ना, बहुत पीसफुल होना चाहिए. इसलिए गाँव आजकल लोग ज्यादा प्रेफर करते हैं, या तो सब अर्बन एरिया पे प्रेफर करते हैं, ठीक है ना. Even metro cities are not there for the living. रहने के लिए ठीक नहीं है,
वो सब अर्बन एरिया ही ठीक है, कम्यूटेशन करो कोई दिक्कत नहीं, पर ऐसे एरिया पर रहना ठीक नहीं। एनीवेज, तो अर्बनाइजेशन का जो प्रॉब्लम है, सेटलमेंट का जो इशू है, वो ज्योग्राफी से ओरिजिनेटेड होता है। अर्लियर द रिवर के सराउंडिंग में ही सब सेटलमेंट्स होते थे, चाहे इंडस वैली हो चाहे गंगा का रिवर हो, वहां पे सब सेटलमेंट्स होते थे। बिकॉज की वाटर वॉज एसेंशियल पार्ट ऑफ डेली लाइफ एंड डेली यूज, सो दैट्स वाई वॉट वी यूज टू डू कि या तो रेलवे ट्रैक के पास रहते थे, या तो हम लोग कहाँ रहते थे, रिवर के पास रहते थे। Sometimes it happens कि कुछ कुछ सेटलमेंट मंदिर के पास, टेम्पल वगैरह के पास या मॉस्क के पास सेटलमेंट, जैसे हैदराबाद में जाओगे चार मीनार के पास बहुत सेटलमेंट है, बनारस में जाओगे तो मंदिर के आसपास में सेटलमेंट है। तो ये सेटलमेंट्स क्या है कि ये रिलीजियस सेंटर्स के आसपास हुए, जो कि पर्पसफुली उन लोगों ने किया, रादर देन रिसोर्सेस वहाँ पे ना, लोगों को लगता था भगवान के नजदीक हो, ठीक है ना। तो इस तरीके से तो स्मार्ट सिटी प्रोग्राम कहीं ना कहीं इसी से ओरिजिनेटेड है। बिकॉज स्मार्ट सिटी एक ऐसा चीज है कि इट डजंट मीन कि वहां पे लोग हवा में उड़ेंगे, वैसा वाला नहीं है। स्मार्ट सिटी में सिंपल थिंग इज द बेसिक एमिनिटीज विच आर देयर, इट शुड बी देयर, है ना। लाइक ड्रेनेज, सीवेज का जो है, वेस्ट मैनेजमेंट है, वहां पे स्ट्रीट लाइट है, अंडरग्राउंड वायरिंग है, सम ऑफ द थिंग्स आर इंक्लूडेड इन स्मार्ट सिटी प्रोग्राम। सो दैट क्या है, वो सिटी स्मार्ट है, मतलब वहां पे एमिनिटीज हैं, वहां पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो हिंडर नहीं कर रहे हैं अदर चीजों को, है ट्रैफिक को हिंडर नहीं कर रहे हैं, और दे आर एफिशिएंट। लाइक एक जगह पे सिग्नल है जो 5 मिनट रुकता है और वहां पे ट्रैफिक कम है, तो मतलब इट इज इनएफिशिएंट। सो दैट्स व्हाई स्मार्ट सिटी प्रोग्राम में दीज आर द थिंग्स व्हिच हैज बीन टेकन केयर। इसी से क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं कि स्मार्ट सिटीज इन इंडिया कैन नॉट सस्टेन विदाउट स्मार्ट विलेजेस। Discuss the statement in the backdrop of rural urban integration. Smart cities tab tak nahi sustain kar payenge jab tak smart villages nahi honge, because smart cities ko jo supply hota hai, vegetables hote hain, milk aate hain, fruits aate hain, they are normally supplied from the local areas, hai na. Chalo fruits chalo railway wagar se aa gaya, train wagar se aa gaya, but still some of the fruits and some of the vegetables always are being fed by the villages only. Agar villages se competition proper nahi hai ya villages pe log inefficient agricultural activity ya horticulture activity karte hain, so they will not be able to feed the population of the urban areas. So that's why question pucha hai ki smart city tab tak sustain nahi kar payega jab tak smart villages nahi honge, ठीक है ना। तो क्या होगा अगर फीड नहीं कर पाएगा, तो क्या होगा, वही सिंथेटिक चीजें आएंगी, सिंथेटिक मिल्क आएगा, सिंथेटिक सारे चीजें आएंगे, और इससे क्या होगा कि वो अल्टीमेटली नुकसान करेगा, ठीक है। तो दिस आर द थिंग्स। चलो तो यहाँ तक तो खत्म हुआ, तो मेरे ख्याल से आज का टाइम को हम लोग यहीं पे खत्म करना चाहिए। इफ एनीवन इज हैविंग एनी डाउट यू कैन आस्क मी, और अगले क्लास से हम लोग ज्योग्राफी के प्रॉपर तरीके पे जाएंगे। उसमें से आपको स्टार्ट क्या करना है, जो एटलस है एटलस को स्टार्ट कर लो देखने के लिए। एटलस देखने का तरीका क्या है, व्हाट यू विल हैव टू डू, सपोज फर्स्ट इंडिया का मैप देखा आपने, पेंसिल से दो चार सिटीज को जो कि, या तो दो चार माउंटेन्स रिवर्स को उसको मार्क कर लो, ये आपने ऑब्जर्व किया है, अच्छा यहाँ से ऐसे जा रहेगा, सिंपली ऑब्जर्व कर लो एंड मार्क कर लो। नेक्स्ट टाइम फिर से एटलस को देखना और देखना कि जो जो चीजें मार्क किया था उसको फिर से रिवाइज कर लेना एंड न्यू एरियाज को फिर से मार्क करो। और कोई भी सिटीज या रिवर को मार्किंग करने का तरीका क्या है कि मेजर सिटी के राइट साइड में है कि मेजर सिटी के लेफ्ट में है, जैसे दिल्ली है, दिल्ली के राइट में है कि लेफ्ट में है, उसके ऊपर में है कि नीचे में है ना, इस तरीके से देखना। या तो कोई हिल है उसके ऊपर में है, नीचे में है, राइट में है, लेफ्ट में है, इस तरीके से क्या है, लोकेशन को किसी के रेफरेंस में देखना, लोकेशन को किसी के रेफरेंस पे। पहले तो यही देखो कि स्टेट कहाँ कौन कौन से, इतना भी नहीं पता होगा अभी आप लोगों को कौन कौन से मेजर स्टेट्स हैं, कौन कौन से रिवर्स हैं, हिल्स हैं, पहले तो उसी पे ऑब्जर्व करना कोशिश करो, पेंसिल से मार्क करते रहो। तो वो पहला चीज हुआ। सेकंड चीज मैंने बोला कि क्लास 11th का एनसीईआरटी है ना, फंडामेंटल ऑफ फिजिकल ज्योग्राफी, क्लास 11th एनसीईआरटी फंडामेंटल ऑफ फिजिकल ज्योग्राफी, उसको डाउनलोड कर लो या तो खरीद लो, 70-80 रुपए का होता है, और वहां से पढ़ना चालू कर दो। हम लोगों ने अपने यहाँ से आपको जिस्ट दिया होगा एनसीईआरटी का, टाटा का, उसको आप उसी बुक में से भी आप स्टार्ट कर सकते हो ज्योग्राफी, ठीक है ना। फ्रॉम द वेरी बिगनिंग ज्योग्राफी का जहाँ से पोर्शन है तो वहां से भी स्टार्ट कर सकते हो। तो व्हाट यू विल हैव टू डू, देखो आप क्या टाइप करना, देखना अच्छे से ना, एनसीईआरटी बुक्स ऐसे ही टाइप करोगे, यहाँ पे सेकेंड जो लाइन दिख रहा है ये वाला, इसको क्लिक करना, देन ई बुक्स पे जाना, पीडीएफ पे जाना, और यहाँ पे क्लास 11th एंड देन वेर इज ज्योग्राफी, दिस वन इज ज्योग्राफी, हिंदी कैसे आ गया, हाँ फंडामेंटल ऑफ फिजिकल ज्योग्राफी, ओके जाना, गौर कर दो,
ये बुक्स आ गई, उसको कंप्लीट बुक डाउनलोड, कंप्लीट बुक तो बुक डाउनलोड हो जाएगी। तो इस तरीके से यहाँ से उठाना, समझो, कहीं से और नहीं उठाना, एनसीईआरटी के ऑथेंटिक वेबसाइट से उठाना। अगेन आई एम शोइंग यू, एनसीईआरटी बुक्स सर्च करना, एनसीईआरटी बुक्स सर्च करने के बाद ये सेकंड लाइन पे आना, इस पे देन क्या करना, ई बुक्स में जाना, ई बुक्स के बाद पीडीएफ में जाना, देन क्लास 11th ज्योग्राफी फंडामेंटल ऑफ फिजिकल ज्योग्राफी, इसको डाउनलोड करना, यहाँ से स्टार्ट कर दो पढ़ना फ्रॉम टू डेट सेल्फ, ठीक है। इसको डाउनलोड करके चैप्टर 1 चैप्टर 2 जितना तक आपकी श्रद्धा और शक्ति हो वहां से उतना पढ़ सकते हो, ठीक है। एनीथिंग इफ यू वांट टू आस्क मी यू कैन आस्क मी प्लीज, और एल्स वी कैन लीव। ठीक है, आई होप देयर इज नो डाउट। तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, और हैव इंटरेक्शन नेक्स्ट क्लास में। डेफिनेटली यू विल हैव टू ओपन योर वेबकैम, आपको वेबकैम ओपन करना है, एंड नोटबुक दिखाना है मुझे कि सर देखो नोटबुक रखा है टेबल एंड चेयर पे बैठा हूँ, है ना। ऐसा नहीं कि मैं ऐसे झांकते रहूँगा कि कोई पेरेंट्स बैठे हैं कि नहीं बैठे, उनको भी यूपीएससी नॉलेज करा दोगे कोई दिक्कत नहीं है, इट इज़ वेरी गुड। मैं बताया ना कि यूपीएससी इज ऑलवेज फॉर ऑल, एवरी वन शुड बी प्रिपेयरिंग फॉर यूपीएससी एग्जामिनेशन, इट विल हेल्प यू फॉर द डिसीजन मेकिंग, ठीक है। चलो फिर, बाय बाय, टेक केयर।